Hi guys, good morning. How are you doing today? Hope you had fun in the weekend. Let me know if you are able to hear me and see me on the screens, and then we can begin with the lessons that we are about to discuss. Courses would be included, and there are two type of subscriptions. When you log on to an academy, you would see either the plus subscription or the iconic subscriptions. These are the charges. If you go for the plus subscription, you would not only get the course content for prelims, mains, interview, optional CSAT, but you would also get a free test series. It's available for 12 months or 24 months. I would suggest to go for as long as possible, if it's possible for you to go for a year, or if it's possible for you to go for 2 years, then please do subscribe to this. These are the charges. You can use this referral code when you proceed out to payment of the cart. Don't forget to use this code KK001 for 10% instant discount. Your fees up 6 months ki EMI may be pay kar sakte hain. This is no cost EMI, which would be available when you pay by card. And this comes down to 2400 per month, and this would come down to 3300 per month, and that is a very good deal. So this was about plus. What about iconic? Iconic is a different course with all the benefits of plus, including these CSAT prelims, mains, and all the preparations. In iconic, you would also get a personal mentor, which is very important, because this would this person would give you direction to the approach of the examination, also the subject, which is very crucial when you are preparing for any examination. Also, you would get ample amount to write the answer. He would be helping you in answer writing also. So iconic course is something which you cannot if you want, you can subscribe to it. Available in 12 months and 24 months segment. These are the charges, and over here also don't forget to apply this code KK001 for 10% instant discount. Also available on no cost EMI 12 months and 24 months. So ye jo code hai, isko please viral karna mat bhuliyega. This code could help you save some bucks and also make make it relevant. ये जो चीज आप देख रहे हो, ये जो प्राइसेस हैं, ये जो मैंने डिस्कस किए हैं, दीज प्राइसेस आर सून गोइंग टू हाइक. आई गॉट अ मैसेज फ्रॉम द इंटरनल टीम. आई हैव न्यूज फ्रॉम इंटरनल टीम, और ये बढ़ाया जाने वाला है कुछ ही दिनों में. तो प्लीज मेक श्योर, इफ यू आर विलिंग टू सब्सक्राइब, देन दिस इज द राइट टाइम. डोंट थिंक अबाउट इट, इसलिए क्योंकि देखो फीस देखो हो सकता है थोड़ी सी आपको महंगी जरूर लग रही हो वन टाइम पेमेंट के लिए, लेकिन द थिंग इज कि आप एडिडास की कैप जो है, एडिडास की कैप आप शोरूम से 2000 की खरीद सकते हो, या फिर किसी चोर बाजार से 200 रुपए की भी खरीद सकते हो. लेकिन व्हाट्स इंपॉर्टेंट इज क्वालिटी, एंड वी आर ऑफरिंग यू क्वालिटी कोर्सेज फ्रॉम क्वालिटी एजुकेटर्स. तो क्वालिटी मैटर्स, इस चीज पे कॉम्प्रोमाइज नहीं करना चाहिए. सो व्हेन इट बॉइल्स डाउन टू 3400 पर मंथ और 2400 पर मंथ, तो दैट इज एक्चुअली अ वेरी गुड डील, एंड यू कैन थिंक अबाउट इट. ऑलराइट, देन starting with the course, comprehensive analysis towards medieval history. We have discussed these lessons initially, जहाँ पे हम लोग ने कई सारी दिल्ली सल्तनत की डायनेस्टीज को कवर कर लिया है. मैंने पर्टिकुलरली स्लेव डायनेस्टी और खिलजी डायनेस्टी पूरी डिस्कस कर ली है. हम लोग ने पहले का जो बैकग्राउंड था टर्क्स का और जो अर्ली फेज था उसके बारे में भी डिस्कस कर लिया, फ्रॉम 7th सेंचुरी टू 10th सेंचुरी. तो अगर आपने ये सब वीडियोज नहीं देखे तो यू कैन गो टू द प्लेलिस्ट विच इज अवेलेबल इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स बिलो. तो आप प्लेलिस्ट में जाकर के इन सब लेक्चर्स को भी देख सकते हैं. तो दिस इज द कंटिन्यूएशन, द सिक्स्थ क्लास ऑफ तुगलक डायनेस्टी. जस्ट लेट मी नो अगेन, बिकॉज आई थिंक देर इज सम नेटवर्क इशू, इफ यू कैन हियर माय वॉइस एंड कैन सी मी ऑन द स्क्रीन्स. प्लीज जस्ट लेट मी नो इफ यू कैन सी मी. यू कैन टाइप येस फॉर एन आंसर, दैट वुड डू. गुड मॉर्निंग साहिल, गुड मॉर्निंग निखिल,
इफ यू आर एबल टू हियर मी क्लियरली प्लीज टाइप यस इन द चैट सो आई कैन कंटिन्यू विद द डिस्कशन. ओके मोहम्मद इशाक, थैंक यू सो मच. जो बुक हम लोग रेफर कर रहे हैं वो मेडिवल इंडिया की है, सतीश चंद्रा ओल्ड एनसीईआरटी क्लास 11th पार्ट 2. इसको आप ले लीजिएगा जरूर से, और साथ ही साथ जब ये कोर्स करते चल रहे हैं हम तो इसको रेफर करना मत भूलिएगा. दिस इज द आउटलाइन विच आई गेव यू. वी हैव ऑलरेडी कवर्ड मेनी ऑफ द एस्पेक्ट्स ऑफ द सेगमेंट ऑफ मेडिवल इंडिया जहाँ पे हमने ये दो डायनेस्टी ऑलरेडी कवर कर ली है, और आज हम बात करते हैं तुगलक डायनेस्टी के बारे में. वेरी इंपॉर्टेंट डायनेस्टी, और इसका जिस तरह से अंत होता है, हाउ इट यू नो डिक्लाइंस, तो आज उसके बारे में बात करेंगे. आज बात करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट रूलर्स के बारे में जिनका काफी क्रूशियल रोल था. ये दो डायनेस्टी हम लोग ने खत्म कर लिए, तुगलक डायनेस्टी, एंड वी आर टॉकिंग अबाउट द टाइमलाइन फ्रॉम 320 टू 1414 AD. ठीक है, गियासुद्दीन तुगलक वॉज द फाउंडर, जिसके बारे में हम लोग ने कल के लेसन में डिस्कस किया था कि किस तरह से उसने खुसरो खान उसको मार करके, यू नो, जो 3 साल का छोटा बच्चा था जब वो राजगद्दी पर बैठा, तो फिर किस तरह से इसे मार करके, यू नो, गियासुद्दीन तुगलक जो है वो थ्रोन पे बैठता है. और गाजी मलिक, इसका असली नाम था गाजी, तो खैर टाइटल था जिसके बारे में आज मैं बताऊंगा आपको, तो मलिक साहब जो थे इसे मार करके फिर, यू नो, पूरी की पूरी खिलजी डायनेस्टी के जितने लोग थे सबको इसने खत्म कर दिया था. एंड दैट वॉज द एंड ऑफ द रीन ऑफ खिलजी डायनेस्टी. ही सैट ऑन द थ्रोन विद अ न्यू नेम, गियासुद्दीन तुगलक, टर्किश ओरिजिन, एंड दिस डायनेस्टी रूल्ड फॉर मैक्सिमम ईयर्स. एज आई टोल्ड यू, खिलजी डायनेस्टी मिनिमम 30 ईयर्स, एंड तुगलक डायनेस्टी 93 ईयर्स अंडर द दिल्ली सल्तनत. राइट, तो गियासुद्दीन तुगलक, तुगलक डायनेस्टी, टर्किश इन ओरिजिन, रूल्ड फॉर 93 ईयर्स, मैक्सिमम अमंग द 5 डायनेस्टीज ऑफ द दिल्ली सल्तनत. ठीक है, एज आई टोल्ड यू, इसका ओरिजिनल नेम जो था गाजी मलिक था, ऑल्सो नोन एज मलिक तुगलक, गियात अल दीन तुगलक, जैसे कुतुबुद्दीन ऐबक को कुतुब अल दीन ऐबक भी कहा जाता है, तो उद्दीन को अल दीन भी कई जगह कहा जाता था, तो गियात अल दीन तुगलक इसका दूसरा नाम था. कई सारी बुक्स में इस नाम से भी रेफर किया गया, कई बुक्स में इस नाम से भी रेफर किया गया. तो खैर, ही बिकेम द सुल्तान ऑफ दिल्ली ऑन 5th September 1320. डेट बिल्कुल याद मत रखिएगा, कोई जरूरत नहीं है यूपीएससी के लिए, जस्ट फॉर रेफरेंस. Eliminating Khusro Shah, जैसे मैंने आपको बताया, he was a good military commander who later rose to power and became the governor of Alauddin. है ना, ये अलाउद्दीन की आर्मी में था, जैसा कि मैंने कल के लेसन में बताया था, और अलाउद्दीन के बाद जो सक्सेसर था मुबारक खिलजी, उसके रूल में इसने बगावत करनी शुरू कर दी थी, और मौका देख करके इसने सारी की सारी खिलजी डायनेस्टी को पूरा ही खत्म कर दिया था. He used to have harsh policies against the Mongols. Mongol invasion शुरू ही हो गए थे, हमने देखा था slave dynasty के time पे ही, जो rulers थे, जो puppet rulers थे, उसी के time से ही Mongol invasion आना शुरू हो गया था, होना शुरू हो गया था. And he had killed the envoys of this person and punished the Mongol prisoners harshly. So he was very harsh towards the Mongols, और वो ज़रूरी भी था जिस तरह की वो पॉलिसीज अपनाते थे. ही ऑल्सो वेंट आउट फॉर वेरियस कैंपेन्स अगेंस्ट द मंगोल्स, डिफीटिंग देम इन 1305 एट द बैटल ऑफ अमरोहा. ये जो बैटल ऑफ अमरोहा है 1305 का, ये एक बार यूपीएससी में पूछा गया था, तो मैंने स्लाइड में मेंशन कर दिया है, ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो जाता है, इस बैटल को जरूर याद रखिएगा, बैटल ऑफ अमरोहा 1305 अगेंस्ट द मंगोल्स. ये इसका एक अचीवमेंट था. दिस पर्सन विच यू कैन सी ओवर हियर, दिस इज गियासुद्दीन तुगलक. अब जब ये थ्रोन पे बैठता है तो उस तरह उस टाइम की सिचुएशन को आप समझिए कि क्या सिचुएशन चल रही थी. नो, एक तरफ आप देखते हैं कि दिल्ली सल्तनत में इल्तुतमिश बलबन जैसे रूलर्स आकर के एक बहुत अच्छी फाउंडेशन रखते हैं टर्किश रूल की इंडिया में, लेकिन देन यू सी द अराइवल ऑफ नो खिलजी, जहाँ पे एक शुरुआत का जो रूलर है जलालुद्दीन खिलजी, जिसे राज करने का नो कमांडर अच्छा था लेकिन वो टेम्परमेंट नहीं था रूलर का, और उसके बाद फिर अलाउद्दीन आकर के तो सारी चीज़ें एस्टैब्लिश करेगा. तो इनके पास एक एस्टैब्लिश्ड एम्पायर, एक एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर है गाइड करने के लिए, लेकिन हुआ क्या था कि बगावतें जितनी थी वो बहुत ज़्यादा हो गई थी. तो व्हेन ही सैट ऑन द थ्रोन, इसके पास जो टेरिटरी जो इसके हाथ में आई थी, जो देखोगे आप खिलजी इसके अंडर में थी, वो काफ़ी बड़ी हो गई थी. याद होगा आपको,
अलाउद्दीन खिलजी डेक्कन तक गया था। तो इसने फिर जब राजगद्दी पर कब्जा किया तो उसके बाद फिर इसने अपनी पोजीशन को कंसोलिडेट करने की शुरुआत की। जितने भी टेरिटरीज इसके हाथ में आ सकते थे वो सारी इसने कोशिश की कि उसको कंट्रोल करें, जितनी नहीं आई उसे छोड़ दिया इसने, ठीक है। साउथ इंडिया की मेजोरिटी किंगडम्स इसने छोड़ दी थी, उस पर कॉन्कर करने की कोशिश नहीं की, रिकॉन्कर करने की कोशिश नहीं की, ठीक है। वहां पे फिर आप देखोगे कि आगे चल करके कुछ और किंगडम्स बन जाएंगे, लेकिन यहां पर जब ये थ्रोन पे बैठता है तो कोई बहुत बड़ी टेरिटरी इसके हाथ में नहीं थी। बंगाल वॉज वन ऑफ द रिचेस्ट प्रोविंस। बलबन ने बंगाल पे अटैक किया था, अगर आपको याद हो, तुगरिल नाम का उसका एक स्लेव था जिसने रिवोल्ट किया था। तो बंगाल एक ऐसी टेरिटरी थी जिस पे अगर आप कब्जा करो तो फिर पैसा वहां पे काफी ज्यादा मिलता था। इवन आई एम टॉकिंग अबाउट बंगाल, तो टुडे का जो आज का जो वेस्ट बंगाल है वो नहीं, बांग्लादेश भी इंक्लूडेड है, कुछ पार्ट्स उड़ीसा के, कुछ अवध के, कुछ बिहार के, कुछ असम के। तो काफी बड़ी टेरिटरी थी, नोन फॉर इट्स एग्रीकल्चर। एग्रीकल्चर है तो मार्केट, मार्केट से लिंक करो आप सिल्क रूट को, उत्तरापथ को, और फिर आप समझ में आएगा कि क्यों वो ट्रेड रूट इंपॉर्टेंट था, क्यों इकोनॉमी के लिए बंगाल इंपॉर्टेंट था। तो ये चीज आप समझ सकते हो। एंड देन यू सी कि किस तरीके से घियासुद्दीन तुगलक बलबन के बाद बंगाल पर कब्जा करने की कोशिश करता है। बंगाल विच वॉज नॉट सब्जेक्टेड टू सबमिशन सिंस बलबन, वहां तक ये जाता है, अपनी जो रियासत है उसे बढ़ाने की कोशिश करता है। ही मेंटेन्ड द पावर ऑफ दिल्ली सल्तनत, मेंटेन्ड लिखा है, मेंटेन्ड द पावर ऑफ दिल्ली सल्तनत, रिटर्न द खलीसा लैंड। याद है आपको खलीसा लैंड क्या थे, जो गिफ्ट में नोबल्स को, लोगों को दे दी जाती थी, उसे वापस मिला दिया था ना अलाउद्दीन ने, वही खलीसा लैंड। उसने सारी की सारी जमीनें जो गिफ्ट में दी गई थी वो लोगों को और नोबल्स को वापस कर दी। क्यों? क्योंकि मैंने आपको बताया था कि तीन पिलर होते हैं किसी भी रूलर के लिए। फर्स्ट पिलर इज हिज आर्मी, सेकंड नोबल्स, थर्ड पीपल। अब इन दोनों सेक्शन में ऑलरेडी डिसकंटेंट था ड्यूरिंग मुबारक खिलजी, तो इनको अपीज करना बहुत जरूरी था। तो नोबल्स और लोगों को उनकी जमीनें जो गिफ्ट में पहले के रूलर्स ने दी थी उनको वापस कर दी। तो दिस एक्चुअली सेटिस्फाइड द पीपल। ही इंट्रोड्यूस द फूड मार्केट लॉज, किसके, अलाउद्दीन के। फूड मार्केट लॉज को फिर से इंट्रोड्यूस करना उसने सही समझा। जिस तरह से मार्केट रिफॉर्म अलाउद्दीन लेके आया था वो काफी सारी, मतलब हद, एक हद तक उसने ये चीज इंट्रोड्यूस कर दी थी, सक्सेसफुल रहा इसको इंट्रोड्यूस करने में। ही एनेक्स डेक्कनी प्रोविंसेस, जब पोजीशन स्टेबल हो गई तो उसके बाद इसने देखा कि भाई हमारे पास और क्या क्या था, और हमें जो रियासत मिली थी जो हमने छोड़ दी है उस पर फिर से कब्जा करने की कोशिश करते हैं। और इस चीज के लिए उसने अपने बड़े बेटे फखर मलिक, या जिसका नाम मोहम्मद बिन तुगलक भी था, अपने बड़े बेटे को भेजा डेक्कन में कि जा करके कब्जा करो इन टेरिटरीज पर। और अगर आपको ध्यान हो, खिलजीज और तुगलक में जो मेजर डिफरेंस मैंने बताया था वो यही था कि खिलजी ने टेरिटरी को एनेक्स नहीं किया था, तुगलक उसे एनेक्स कर देंगे और इसीलिए फंस जाएंगे, है ना। तो जब अपने बड़े बेटे को इसने भेजा तो इंटेंशन वॉज टू एनेक्स दी डेकनी स्टेट्स, जो कि फिर एडमिनिस्ट्रेशन उस टेरिटरी का भी आपके अंडर में आ गया। अब ये दिल्ली में बैठे हैं, विंध्य सतपुरा के अक्रॉस इनकी टेरिटरी फैली है, तो यहां का एडमिनिस्ट्रेशन कहीं ना कहीं प्रॉब्लम करेगा आगे चल करके, ठीक है। तो ये डिफरेंस जो है, खिलजीज ने एनेक्स नहीं किया था, इन्होंने एनेक्सेशन करना शुरू कर दिया। विद द हेल्प ऑफ हिज एल्डर सन फकर मलिक, मोहम्मद बिन तुगलक हु वेंट ऑन एन एक्सपेडिशन टू वारंगल, उड़ीसा में ये 1323, एंसुइंग द सीज ऑफ वारंगल रिजल्टेड इन द एंड ऑफ काकातिया डायनेस्टी। जो काकातिया डायनेस्टी हमने डिस्कस की थी, जिसका रूलर था प्रताप रुद्रदेव, अगर आपने अलाउद्दीन की क्लास की है तो उसमें इसका मेंशन था, तो काकातिया डायनेस्टी को खत्म कर दिया। He also launched a campaign against Bengal, which was never subjected to Delhi since Balban. मैंने इसके बारे में बात की, ये important point है, देखिए। He demanded minimum land revenue, which was 10% of the produce. कौन सा रूलर था जिसने मैक्सिमम लैंड रेवेन्यू रखी थी? चेक, खैर वो तो याद होगा कितनी थी, ये आपको याद है क्या? A person with, you know, having the intention of, you know, keeping a big army. कितने परसेंट थी मुझे कमेंट करके बताइए कि कितने परसेंट उस रूलर ने लैंड रेवेन्यू रखी थी, विच वाज मैक्सिमम, ठीक है। तो मिनिमम लैंड रेवेन्यू
जब उसने कही तो लोग खुश हो गए, क्योंकि कुछ साल पहले तक ये लोग काफी अपना शेयर राज संपत्ति में दे दिया करते थे, जब मिनिमम की बात आई तो लोग खुश हो गए, तो नोबल भी खुश, लोग भी खुश, आगे चल करके आर्मी को लड़ाई करने को मिल रहा है, ये भी खुश, स्टैंडिंग आर्मी, ठीक है। ही बिल्ट द तुगलकाबाद फोर्ट, दिल्ली के अगर एरिया में आप गए हो या रहते हो तो तुगलकाबाद इज द साउथ साउथ ईस्ट रीजन, तो तुगलकाबाद का जो फोर्ट है वो इसी ने बनाया था, जिसे छप्पन कोट भी कहा जाता है, जो ये फोर्ट आप देख रहे हो यहाँ फोटोग्राफ में, दिस इज द रुइंस ऑफ तुगलकाबाद फोर्ट इन नॉर्थ ईस्ट दिल्ली। दिल्ली मैंने आपको बताया 7 छोटे छोटे शहरों को मिला करके बनाया गया है, यू नो इंक्लूडिंग तुगलकाबाद, मेहरौली, यू नो शाहजहानाबाद जो चांदनी चौक है, करोलबाग का जो मार्केट था अलाउद्दीन खिलजी का, तो कई सारे छोटे छोटे उस टाइम के जो गांव थे उसको मिला करके आज एक बड़ी दिल्ली बनी है। तो तुगलकाबाद का जो किला था वो इसने बनाया, तो दिस इज इज आर्ट एंड कल्चरल कंट्रीब्यूशन विच वॉज बेस्ड ऑन अ रोमन डिजाइन। ये जो डिजाइन आप देख रहे हो ये रोमन्स इस तरह के किले बनाया करते थे। ही बिकेम अ विक्टिम ऑफ अ कंस्पिरेसी हैच्ड बाय हिज वजीर, वजीर नहीं था ये बेटा था, सॉरी आई एम सो सॉरी, ये वजीर नहीं है, जौना खान। मोहम्मद बिन तुगलक को फखर मलिक भी कहा जाता है ना, मोहम्मद बिन तुगलक को फखर मलिक भी कहा जाता है ना, और जौना खान भी कहा जाता है। द कंस्पिरेसी वॉज हैच्ड बाय हिज एल्डर सन जौना खान एंड डाइड इन एन एक्सीडेंट एट काड़ा इन 1325, ठीक है। ये जो आदमी था गियासुद्दीन तुगलक, ही वॉज वेरी मच इन टू नो एबल एडमिनिस्ट्रेशन, और जितना इससे हो सका उसने उस टाइम पर दिल्ली की जो पुरानी पावर थी खिलजीज के टाइम पर या स्लेव डायनेस्टी के टाइम पे, उसको रीइंस्टेट करने की कोशिश की। कई सारी इसने गलतियां भी की थी, और बंगाल में एक बार ये जब जा रहे थे तो उस टाइम देखो मैंने डिस्कस किया था निजामुद्दीन औलिया के बारे में, जो जिससे अलाउद्दीन मिलना चाहता था, तो खैर मुलाकात तो नहीं हो पाई थी, लेकिन अलाउद्दीन निजामुद्दीन औलिया वॉज अ वेरी प्रोमिनेंट सूफी सेंट बैक देन, तो दिल्ली के ही एरिया में थे और इनकी सल्तनत भी दिल्ली के एरिया में थी। तो हुआ क्या था कि निजामुद्दीन औलिया को काफ़ी सारा पैसा दान में मिल गया था लोगों की तरफ से, राजशाहियों की तरफ से, स्पेशली जो स्लेव डायनेस्टी के रूलर थे जैसे बलबन, है ना, उसके बाद के जो रूलर्स थे सक्सेसर जैसे कैकूबाद, इन्होंने काफ़ी सारा पैसा डोनेट किया था। यस पीपल इट वॉज 50% द पीपल हु हैव कमेंटेड, तो काफ़ी सारा पैसा निजामुद्दीन औलिया को डोनेट किया था लोगों ने, और नो एज काइंड ऑफ नो चैरिटी टूवर्ड्स द इंस्टीट्यूशन खानका के लिए, और जो दी जाती हैं ऑफरिंग्स किसी भी मस्जिद के लिए और लोगों को। तो गियासुद्दीन तुगलक को जब पता चला, क्योंकि इसे अपनी सल्तनत रीइंस्टेट करनी है, पैसा चाहिए, अब पॉलिसीज तो डिपेंड करती है कि रूलर कैसा है, ठीक है, इसको ये चीज़ समझ में आई कि जितनी भी दान में दिए हुए पैसे थे, पैसा जमीन नहीं पैसा, वो हम किसी तरह से लोगों से वापस ले लें, ठीक है। तो इसने निजामुद्दीन औलिया को थ्रेटन किया था कि जितना भी मेरे पहले की डायनेस्टी के लोगों ने आपको पैसा दिया है सब वापस करो, है ना। लेकिन निजामुद्दीन औलिया, अब किसी भी सूफी को देखो, किसी भी यू नो गुरु को देखो, तो वो पैसा रखते नहीं है, है ना। अगर वो इनलाइटेंड आदमी है ना, तो वो पैसा उसे मिलेगा तो वो डोनेट कर देगा, उसे पता है दिस इज नॉट समथिंग विच आई वॉन्ट, ये सब मोहमाया वाली चीजें हैं। आम आदमी तो FD करा लेगा, है ना, लेकिन दीज पीपल इनलाइटेंड पीपल दे बिलीव इन शेयरिंग, तो उन्होंने सारा का सारा पैसा उठा के दान कर दिया था। तो जब गियासुद्दीन तुगलक ने बोला कि पैसा वापस करो, तो निजामुद्दीन औलिया ने कहा कि भाई मेरे पास तो पैसा नहीं है, मैंने तो सब दान कर दिया। तो गियासुद्दीन तुगलक ने बोला नहीं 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 ये मेरे पास पर्ची है ATM की, और इतना आपने निकाला है ATM विड्रॉल, है ना, और जितना भी पैसा है हमें वापस करिए, मैं जा रहा हूँ बंगाल, बंगाल के कॉन्क्वेस्ट पे गया था ना ये, तो मैं बंगाल जा रहा हूँ, और बंगाल से जब वापस आऊंगा फिर मैं आपको समझूंगा। तो उस टाइम निजामुद्दीन औलिया ने एक स्टेटमेंट दिया था, अलूज दिल्ली दूरस्त, हुजूर दिल्ली दूर है, है ना। ये स्टेटमेंट का रिलेवेंस आपको समझ में आएगा। फिर वो बंगाल जाते हैं और वहां से जब ये वापस आते हैं तो बंगाल की, क्योंकि लूट थी काफी, पैसा उन्हें मिला था, तो जश्न मना रहे थे लोग, पार्टी कर रहे थे, और उसी टाइम जो इसका जो बड़ा बेटा था मोहम्मद बिन तुगलक कह लीजिए, है ना,
फकर मलिक कह लीजिए या जोना खान कह लीजिए, तो उसने कंस्पिरेसी बनाई बिकॉज ही वॉन्टेड टू सक्सीड हिज फादर. ही थॉट ही वॉज यू नो अ गुड किंग, ही कैन बी अ गुड किंग. तो उसने अपने फादर के खिलाफ ही कंस्पिरेसी कर ली थी. और जब ये वापस आ रहा था, बंगाल से वापस आ रहा था, तो अलाहाबाद का जो रीजन था काड़ा का, वहाँ पे इसने एक अपने नो फादर के लिए महल बनवाया लकड़ी का, है ना. और जब ये वापस आ रहे थे तो उनको एक लेटर भेजा गया कि तो अब्बा जान मैंने आपके लिए एक तोहफा बनाया है, मतलब एक तोहफा है आपके लिए, वो आइए आप देखिए ज़रा. तो ये पहुँच गए वहाँ और वो जो पूरा जो महल था लकड़ी का, काफ़ी बड़ा नहीं था लेकिन तब भी काफ़ी नक्काशी उसमें ज़बरदस्त की हुई थी, काफ़ी सुंदर था वो महल. तो ये उसे देख करके मंत्रमुग्ध हो गई, वो सो फैसिनेटेड टू यू नो सी दैट पैलेस विच हिज सन क्रिएटेड फॉर हिम. तो फिर बोला कि आइए आप अंदर चलिए. अब ये पूरी कंस्पिरेसी का पार्ट है ना. तो अंदर वो गए अब्बू जान, तो वहाँ पे अंदर काफ़ी शानो शौकत के साथ चीज़ें बनवा रखी थी लोगों ने, इंट्रोड्यूस किए विद ट्रेडिशंस, और वहाँ बड़ी बड़ी पोर्ट्रेट्स लगा रखी थी. तो दिखाते हैं कि अब्बा जान ये देखिए हमारी अम्मी, ये देखिए आप, ये देखिए हमारे भाई लोग. तो पोर्ट्रेट्स लटकी हुई थी, उसी में उसको उलझा करके रखा था, है ना. प्लान ये था कि किसी तरह से इसको उस महल के अंदर लेके आ जाए, लकड़ी का महल, ठीक है. और वो महल जो था वो इस तरह से बना था कि वो पूरी की पूरी मैकेनिकल स्टेबिलिटी पे बेस्ड था, कि अगर आपने महल के ऊपर से एक फट्टा निकाल दिया, याद है आपको कीस्टोन वाला जो मैंने कंसेप्ट दिया था बलबन के टोम पे, ट्रू आर्च, कि अगर मैकेनिकल स्टेबिलिटी ऐसी है कि अगर एक भी उसमें से फट्टा निकाल दिया, लकड़ी का टुकड़ा निकाल दिया, तो पूरा का पूरा महल कोलैप्स कर जाएगा. तो यही इंटेंशन था उसको इस तरह से मारने का, उसके बेटे का. तो फोटो वोटो दिखा रहा था, तो उसने ही थोड़ी देर में बोला कि अब्बा जान आप आराम करिए, मैं जरा सा आता हूँ, जरा बाहर जा रहा हूँ, आता हूँ थोड़ा सा. ये बाहर निकल गए और बाहर जा करके अपने सोल्जर को इशारा किया इसने. और सोल्जर जब नो उसको इशारा मिला तो उसने वो जो फट्टा था, रस्सी से बंधा हुआ था, उसको खींच दिया. एंड बिकॉज ऑफ दैट द एंटायर पैलेस कोलैप्स्ड ऑन गियासुद्दीन तुगलक, और उसी में ये दब करके मर गया. तो ये जो चीज़ लिखी हुई, डाइड इन एन एक्सीडेंटल डेथ एट काड़ा, वो यही हुआ था कि इसके जो बेटा था फखर मलिक, जौना खान या मोहम्मद बिन तुगलक, उसने इसे मारा था. एंड बिकॉज ऑफ दैट द थ्रोन इज एम्प्टी एंड ही वॉज द राइटफुल हायर. एंड दैट इज वाई बिफोर रिटर्निंग फ्रॉम बंगाल, ये दिल्ली पहुंच भी नहीं पाए, अलाहाबाद में ही इन्हें मार दिया गया और उसके बाद इन्हें दफन किया गया था दिल्ली में. He was succeeded by his eldest son, Fakhar Malik Muhammad bin Tughlaq. I hope ये चीज़ आपको समझ में आई, क्या सिचुएशन थी इसके सामने, क्या इसने कैंपेन्स किए थे, और साथ ही साथ किस तरह से इसने लोगों को खुश करने की कोशिश की. एक आर्किटेक्चरल कॉन्ट्रीब्यूशन तुगलकाबाद फोर्ट, जो बहुत इंपॉर्टेंट था इसके रीन में, और फिर ये वापस नहीं आ पाते हैं दिल्ली. तो याद है आपको निजामुद्दीन औलिया ने क्या कहा था, हलूज दिल्ली दूरस, कि दिल्ली अभी दूर है, बंगाल से आओ तो सही, तब देखोगे. तो वही चीज़ थी, उनको शायद थोड़ा सा ही वॉज काइंड ऑफ अ क्लियर वाइंड, दूर की चीज़ शायद दिखी होगी. तो वो स्टेटमेंट काफ़ी चलने लगा आजकल, तो ये यहाँ से आया था, ठीक है. तो ही वॉज सक्सीडेड बाई हिज एल्डेस्ट सन. तो ये तो गए. अब इसके बाद अगर आप देखो तो तुगलक डेनिस्टी में दूसरा जो रूलर आता है वो मोहम्मद बिन तुगलक. मैं डायग्राम तो नहीं इंट्रोड्यूस कर पाया, खैर मैं आपको यही बता देता हूँ. तुगलक डेनिस्टी में यू नो चार इम्पोर्टेंट रोल होंगे. एक तो इसका फाउंडर गियासुद्दीन तुगलक, दूसरा मोहम्मद बिन तुगलक, तीसरा फिरोज शाह तुगलक, और चौथा लेटर तुगलक्स. एक बार फिर से, गियासुद्दीन तुगलक, मोहम्मद बिन तुगलक, फिरोज शाह तुगलक और लेटर तुगलक्स. कई सारे हैं लेकिन ऑल ऑफ देम आर इनकॉम्पिटेंट, तो मैं उसको एक ही ग्रुप में डिस्कस कर लूंगा, ठीक है. मोहम्मद बिन तुगलक, अब ये आदमी, इसकी अलग ही यूनिकनेस थी. जब ये थ्रोन पे बैठ रहा था तो पीपल वर वेरी मच नो इन एंथुजियाज्म की अब ये पढ़ा लिखा सुल्तान बैठ रहा है, हमारे लिए कुछ अच्छा होगा, अच्छे दिन आएंगे, अच्छे दिन आने वाले हैं. लेकिन दैट एक्चुअली प्रूव टू बी अ डिजास्टर लेटर ऑन. राजा का टेम्परामेंट ही डिफाइन करता है कि वो किस तरह से रूल करेगा, ठीक है. यूपीएससी को आप देखिए, हालांकि उसने ये चीज मेंशन कर रखी है
कि आप यू आर एलिजिबल इफ यू आर जस्ट अ ग्रेजुएट, कोई 30% मेंशन नहीं किया, कोई 50% मेंशन नहीं किया, है ना। इफ यू आर अ ग्रेजुएट बीए भी अगर आप हैं तो आप आइए एग्जाम दीजिए, यू शुड बी अ ग्रेजुएट, दैट्स इट। परसेंटेज नहीं है, बिकॉज मार्क्स नेवर डिफाइन्स द टैलेंट ऑफ अ पर्सन। मार्क्स से आप किसी आदमी के टैलेंट को नहीं जज कर सकते हो, है ना। तो वैसे ही अगर आप देखो तो यूपीएससी ने तो देखो ये ऑफिशियल चीज निकाली, ऑफिशियल स्टेटमेंट की हमारा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, लेकिन अनऑफिशियली अगर देखो तो यूपीएससी को चाहिए क्या, पर्सनालिटी, है ना। तो ऑफिशियल का एक तरह से क्राइटेरिया अलग है यूपीएससी का, आप अपनी पर्सनालिटी को भी देखो तो एक पर्सनल क्राइटेरिया भी होता है कि कल को अगर आपको पूरे शहर की कमान दे दी जाए तो क्या आप उस शहर को रूल कर पाओगे, क्या आपके अंदर वो टेम्पर है, क्या आपके अंदर वो क्वालिटी है, वो जज्बा है, उस चीज पे शायद लोग ध्यान नहीं देते। और शायद इसी वजह से अगर आप देखो तो काफी सारे लोगों को एडमिनिस्ट्रेशन में जाने के बाद भी प्रॉब्लम होती है ना। ये एक ऐसा राजा था जो लोगों के हिसाब से तो राज करने के लिए ही बना था, लेकिन इसकी पर्सनालिटी ऐसी नहीं थी कि ये राज कर पाए। आर यू गेटिंग माई पॉइंट? अकॉर्डिंग टू द पीपल ही वॉज अ पर्सन हु कैन रूल, एक्सपेक्टेशंस, बट पर्सनैलिटी डिड नॉट अलाउ दैट। अलाउद्दीन के साथ किया था कि लोगों को लगता था ये कुछ नहीं कर पाएगा, अनपढ़ है, गंवार है, लेकिन समझदारी वो कभी भी आ सकती है, यू कैन डेवलप इट, इफ यू डोंट हैव इट यू कैन डेवलप इट ओवर द टाइम। और यूपीएससी को ये पता है कि आदमी के अंदर जो मेच्योरिटी उनको चाहिए ना वो एज के साथ एक्सपीरियंस के साथ आ जाएगी, तो इसीलिए उन्होंने 50% 30% नहीं लिखा। इसकी क्वालिटी देखिए, हाइपर लिबरल, इल टेम्पर्ड, गुस्सा बहुत जल्दी आता था, इम्पेशेंट, जो चीज चाहिए अभी चाहिए, अभी आईफोन चाहिए, अभी अभी, है ना, एरोगेंट। ये चार क्वालिटी किसी भी ना रूलर में होनी चाहिए और ना किसी एरिस्टोक्रेट या गवर्नमेंट ऑफिशियल में होनी चाहिए। हाइपर लिबरल, लिबरल होना अच्छी बात है, हाइपर लिबरल इज समथिंग डिफरेंट। टेम्परमेंट, कि आपसे कोई बात कर रहा है आप बात सुन नहीं रहे हो और चिल्ला के कुछ बोल दिया, सामने वाले को बुरा लगा। इम्पेशेंट, समय लगता है, जिंदगी में सब मिलेगा, पेशेंस रखो, डोंट गेट इम्पेशेंट। किताब पलट रहे हैं, अरे भैया एनसीईआरटी नहीं समझ में आ रही, बंद करके फेंक दिए। सजी हुई है किताबें, योजना, कुरुक्षेत्र, जो हिंदू न्यूज़पेपर का स्टॉक बनता जा रहा है, घबरा गए, कैसे होगा, अरे सब होगा, पेशेंस रखो, दिमाग पे कंट्रोल रखो, सब पॉसिबल है इफ यू कैन कंट्रोल योर ब्रेन एंड इट्स थॉट। दिमाग को तो काम ही है नेगेटिव सोचना, पेशेंस मैटर्स, एरोगेंस, जिद, जो हम हैं वही है, हमको कोई समझा नहीं सकता। ये आदमी जो है मोहम्मद बिन तुगलक, ये किसी की सुनता नहीं था, ये सबसे बड़ी तो इसका ड्रॉबैक था। अलाउद्दीन को देखो, वाई ही सक्सीडेड, वाई, बिकॉज उसके एडवाइजर्स अच्छे थे एंड ही यूज टू लिसन टू हिज एडवाइजर्स। ये काम ये नहीं करते थे, जहां लोगों ने कहा कि साहब ये करिए, अच्छा तुम्हारी इतनी जरूरत कि मुझे तुम सिखाओगे, ईगो लटका इसको भाई, लटका दिया करते थे, किसी की नहीं सुनता था। ये क्वालिटीज किसी के अंदर नहीं होनी चाहिए और इसी की वजह से आप देखोगे कि इसके साथ कई सारे डिजास्टर्स होंगे। हालांकि ही वॉज अ वेरी कीन स्टूडेंट ऑफ पर्शियन पोएट्री, PhD कर रखी थी इसने, बहुत पढ़ा लिखा आदमी था, पोएट्री एंड फिलोसफी, दस वॉज नोन एज द वाइजेस्ट फूल इन हिस्ट्री, क्योंकि पॉलिसी फॉर्मुलेशन तो पता है, इम्प्लीमेंटेशन नहीं पता है ना। और इसीलिए मैं कहता हूं कि पढ़ने लिखने से कुछ नहीं होता अनलेस यू अप्लाई द नॉलेज विथ मेच्योरिटी। अरे बहुत रूलर्स होंगे जो बहुत पढ़े लिखे थे, लेकिन कोई जरूरी नहीं है कि वो अच्छा शासन कर पाए। बहुत सारे लोग होंगे जो 99% स्कूल में लाए होंगे, कॉलेज में भी टॉपर्स रहे, लेकिन जरूरी नहीं है कि वो अच्छे एडमिनिस्ट्रेटर साबित हो जाए। क्वालिटीज मैटर्स, नॉट ओनली ऑफिशियली बट अनऑफिशियल पर्सनल क्वालिटीज। ही वेंट फॉर टू मेनी एक्सपेरिमेंट्स विच रिजल्टेड इन ह्यूज फाइनेंशियल लॉस, कैसे देखेंगे। दिस वॉज द मोस्ट कॉन्ट्रोवर्शियल सुल्तान ऑफ दिल्ली, पढ़ा लिखा बेवकूफ कहा गया था इसे, वाइजेस्ट फूल इन हिस्ट्री। He appeared to be the Sultan of great expectations. अच्छे दिन आने वाले हैं,
his policies proved to be disastrous for him and the सल्तनत both. लोगों को भी परेशान किया, सल्तनत को भी क्राइसिस में इसने डाल दिया था. ये इसका चार्ट है, यहाँ पे हम लोग डिस्कस करेंगे इसकी पांच पॉलिसीज. एक के बाद एक इसने गलतियां की एंड लेटर ऑन इट प्रूव टू बी अ ब्लंडर. किस तरह से ब्लंडर की वजह से ये फंस जाता है, एंड ऑफ नो थिंग्स विच ही डिड, और फिर लोगों का ही इस पे से विश्वास खत्म हो जाएगा. ठीक है, पहला ट्रांसफर ऑफ कैपिटल, सेकंड इंट्रोडक्शन ऑफ टोकन करेंसी, थर्ड अनफ्रूटफुल एक्सपेडिशंस, हॉरिबल टैक्स रिफॉर्म्स, दीवाने अमीर को ही, है ना. और यहां तक आते आते लोगों को समझ में आ गया था, ये तीन पॉलिसीज के बाद इसको लोगों को समझ में आ गया था कि इससे नहीं हो पाए, कि हम लोगों ने बहुत कुछ ही सोच लिया और इसने जो चीजें की, काइंड ऑफ सिमिलर सिनेरियो विच यू कैन सी, पॉलिसी इंप्लीमेंटेशन नहीं पता थी. हालांकि इसकी थिंकिंग बहुत आगे थी समय की, हम लोग देखेंगे टोकन करेंसी में कि किस तरीके से इसने ऐसी चीज सोची जो कि उस टाइम किसी रूलर के लिए सोचना नामुमकिन था. और अच्छी बात यह थी कि उस तरह की चीजें ये सोच रहा है, पॉलिसी बनाना आ रहा है, इंप्लीमेंट करना नहीं आ रहा है. क्यों? इंपेशेंस, जो भी चीज हाँ बंद करो बंद करो, नहीं नहीं पसंद है कुछ और ट्राई करते. अरे रुको भाई, गिव इट टाइम. आपको रिजल्ट तुरंत नहीं मिलता, यू हैव टू इन्वेस्ट योर टाइम, यू हैव टू सिट फॉर 8 आवर्स, यू हैव टू सिट फॉर 5 आवर्स, वट एवर इज सुटेबल टू यू. कंसिस्टेंसी मैटर्स इन द प्रिपरेशन. 2 महीने में परेशान, अरे हमसे नहीं हो पाएगा, बहुत पढ़ाई करनी पड़ेगी. कोशिश तो करो जेन्युइनली, है ना. तो ये जो पॉलिसीज हैं इसकी, उसके बारे में हम लोग डिस्कस करते हैं. ठीक है, पहला ट्रांसफर ऑफ कैपिटल, ये जो सबसे ऊपर मेंशन है, इसको हम लोग डिस्कस करेंगे. ये एक पॉलिसी थी जिसकी वजह से इसको काफी ज्यादा क्रिटिसिज्म मिला था, काफी ज्यादा क्रिटिसाइज किया गया था इसे. और इसका रीजन ये भी है क्योंकि ये फेल हो गई थी. ठीक है, ही ट्राइड टू ट्रांसफर हिज कैपिटल फ्रॉम दिल्ली टू दौलताबाद. अब इसके पीछे जो इसकी मंशा थी वो गलत नहीं थी, जो मंशा थी इसकी वो गलत नहीं थी, लेकिन वही बोला ना, इम्प्लीमेंटेशन लेवल पे ये नहीं समझ पाया करता था चीजों को, है ना. एक तरफ से मंगोल्स को टैकल करना है, नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर को इसे हैंडल करना है ना. तो जितने भी लोग थे, जब इसने कहा कि भाई मैं अपनी जो जो कैपिटल है उसे दिल्ली की जगह कहीं और दूसरी जगह सोच रहा हूँ, चूज करने की सोच रहा हूँ, तो देखो उसका इंटेंशन गलत नहीं था, इसलिए क्योंकि ब्रिटिशर्स जब यहाँ थे तो उनकी भी दो कैपिटल्स थी, तो दो कैपिटल होना गलत नहीं है. ब्रिटिशर्स कैलकटा एंड दार्जिलिंग, इनिशियली सर्दियों में कैलकटा में बैठते थे, दार्जिलिंग में जब गर्मी बढ़ जाती थी तो दार्जिलिंग चले जाते थे, है ना. तो वही चीज है, यू सी दी गुप्ता डायनेस्टी रूलर्स पाटलिपुत्र एंड उज्जैन, दो कैपिटल. तो दो कैपिटल होना गलत बात नहीं है, लेकिन द चॉइस ऑफ सिटी एंड ऑल्सो द सिचुएशन और जिस टाइम आप ट्रांसफर कर रहे हो, दैट एक्चुअली प्रूव टू बी अ डिजास्टर फॉर हिम. इसके लोगों ने, इसके एडवाइजर्स ने कहा, अलाउद्दीन सुनता था, ये नहीं सुनता था, इसके एडवाइजर्स ने कहा कि साहब दौलताबाद क्यों, ये दौलताबाद जो है, दौलताबाद इज देवगिरी, प्रेजेंट डे पुणे, अक्रॉस दी विंध्याज एंड सतपुरा. ये जो डायग्राम आप देख रहे हो, ये तो खैर दूसरी चीज का डायग्राम है, मैं जस्ट साउथ इंडिया का रेफरेंस लेना चाह रहा था यहाँ, है ना. तो विंध्या और सतपुरा को क्रॉस करना तो आसान नहीं था उस टाइम, मैंने आपको बताया था, है ना. और ये दिल्ली में बैठ करके साउथ इंडियन टेरिटरीज में रूल करना चाह रहे थे, इंटेंशन क्या था, ध्यान दीजिएगा. साउथ इंडिया इज नोन फॉर इट्स प्रॉस्पेरिटी, मसाले ट्रेड वहां जबरदस्त है. और अगर कोई नॉर्थ इंडिया का रूलर साउथ इंडियन टेरिटरीज को कैप्चर कर लेता है तो वहां से पैसा बहुत मिलता है, तो इसे पैसा कमाना था. और दूसरा, जैसे साउथ इंडिया का अगर देखो, नॉर्थ इंडिया के हिसाब से कंपेयर करो अगर, तो उसका मौसम बड़ा अच्छा होता है साउथ इंडिया का. जैसे नो डेकन जो साउथ है, जंगल है, पहाड़ है, बढ़िया बारिश वारिश होती है. तो शायद ये जब वहां गया था तो इसे दौलताबाद का मौसम बड़ा पसंद आया, ना. जिस तरह से आज बॉम्बे का है कि तो दिल्ली में 50 डिग्री सेंटीग्रेड, 50 नहीं जाता लेकिन 45 तक तो पहुंच ही जाता है कभी कभी, तो 40-45 डिग्री टेम्परेचर इन समर्स. लेकिन बॉम्बे में देखो बारिश होती रहेगी, ज्यादा सी गर्मी पड़ी तो बारिश हो गई ना, बहुत ज्यादा एक्सट्रीम विंटर भी नहीं है, कोस्टल क्लाइमेट है वहां का,
उस तरह के एरिया साउथ में बहुत है, तो शायद उसे पसंद आया होगा कि यहाँ से रूल करते, ये बढ़िया हरियाली वाला एरिया है ना। लोग उसे समझाते थे कि साहब अगर आप साउथ चले जाओगे तो जो नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर है उस पर हम कैसे कंट्रोल करेंगे। राष्ट्रकूटा के साथ यही तो प्रॉब्लम हुई थी, दे वर नॉट एबल टू कंट्रोल दी नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर। तो लोगों ने बोला, जो उसके एडवाइजर्स थे उन्होंने कहा कि साहब ठीक है आप चाहते हैं साउथ में जाना, लेकिन इशू ये है कि वहां से फिर नॉर्थ मोल इन्वेजन को, मंगोल जो इन्वेजन, उसको हम कैसे चेक करेंगे। सुना नहीं, ही हैंड 11 ऑफ हिज एडवाइजर्स जो उसके नोबल थे, 11 को फांसी पे चढ़ाया था। उन्होंने ये कहा कि आप दौलताबाद मत जाइए, आप उज्जैन जाइए। ही हंग 11 ऑफ देम जस्ट बिकॉज कि उन्होंने राय दी थी, और राय जो थी वो जेन्युइन थी, सही कह रहे थे, लेकिन मरवा दिया। इल टेम्पर्ड, एरोगेंट। तो ही ट्रांसफर्ड हिज कैपिटल फ्रॉम दिल्ली टू दौलताबाद। कैपिटल जो है दो रूलर्स ने ट्रांसफर कर रखी है स्लेव डायनेस्टी में, अगर याद हो आपको, कुतुबुद्दीन ऐबक पहली बार इंद्रप्रस्थ से लाहौर, और इल्तुतमिश लाहौर से वापस दिल्ली। अब ये कोशिश करेगा कि दिल्ली से दौलताबाद जाए, बारिश का मजा लें, पकौड़े खाएं, चाय पिए, है ना। तो ही ट्रांसफर्ड हिज कैपिटल After neglecting the advice of his courtiers, who gave him the option of Ujjain. अब उज्जैन क्यों उन्होंने कहा था? क्योंकि उज्जैन नॉर्थ की विंध्या सतपुरा के ऊपर है, तो दिल्ली से यहाँ जाना और आना मूवमेंट आसान रहेगा, है ना, और नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर को भी आप यहाँ से कंट्रोल कर सकते हो, ठीक है। तो उज्जैन का ऑप्शन उन्होंने दिया था, लेकिन बट ही वॉज एडमेंट ऑन मूविंग टू दौलताबाद, नहीं अभी अभी चलेंगे, एंड दैट टू विद द होल पॉपुलेशन, सारे लोगों के साथ चलेंगे, ऐसा नहीं खुद जाएंगे, सबको लेके चलेंगे। इट वॉजंट अ रॉन्ग स्टेप एज आई डिस्कस्ड टू हैव टू कैपिटल्स ऑफ द चॉइस ऑफ सिटी, बट द टाइमिंग वॉज रॉन्ग। द चॉइस ऑफ सिटी एंड द टाइमिंग वॉज रॉन्ग, क्यों? क्योंकि दिल्ली से अगर देखो तो दौलताबाद जो है वो करीब इट्स 700 माइल्स अवे, ऑलमोस्ट 1200 किलोमीटर के आसपास, ठीक है। तो इस 700 माइल्स के डिस्टेंस को कवर करने के लिए करीब करीब 40 दिन लग गए, और मजे की बात देखिए, 40 दिन इसने लोगों को पैदल चलवाया, वो भी पीक ऑफ समर जून के महीने में, 1200 किलोमीटर, 40 दिन पूरे के पूरी शहर के साथ, पूरे के पूरे लोगों के साथ ही मूवमेंट कर रहा है जून के महीने में। और गर्मी कैसी पड़ती है आप जानते ही हो, आज तो बिस्लेरी खरीद लोगे लेकिन रास्ते में उस समय पानी मिले ना मिले, क्रॉसिंग दी रीजन और राजस्थान ड्राई रीजन, विच रिजल्टेड इन डेथ ऑफ द पीपल। मेजोरिटी पॉपुलेशन इसकी दिल्ली से जो इसके साथ चली थी वो मर गई। कारवां चले करते थे ना बैलगाड़ी पे, जिस तरह से देखा होगा आपने पुरानी मूवीज, तो उस टाइम कैमल्स हुआ करते थे, हॉर्सेस हुआ करते थे, नो बुलक कार्ट्स हुआ करती थी। तो लोग सामान लाद करके ट्रांसफर कर रहे हैं कि भाई एक नई शहर में जाके अपने आप को इस्टेब्लिश करेंगे, आधे से ज़्यादा लोग पहुँच ही नहीं पाए, ठीक है। तो पहली गलती कि टाइमिंग एंड चॉइस ऑफ सिटी वॉज रॉन्ग, समझ में आया। दूसरा, ये जो नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर था दैट वॉज अगेन ओपन फॉर मंगोल इन्वेजन, ये तो पहुंच तो गए नीचे पुणे के रीजन में, देवगिरी दौलताबाद, लेकिन ये नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर अब यहाँ से ये चेक नहीं कर पाएंगे। आर यू गेटिंग द पॉइंट? इट सीम्स दैट द सुल्तान वॉन्टेड टू रूल द साउथ एंड देवगिरी विच वॉज अ गेट वे। अब विंध्या सतपुरा को क्रॉस करोगे तो जो पहला बड़ा शहर पड़ता था वो देवगिरी था, इसलिए उसने देवगिरी चुना था क्योंकि ही वॉन्टेड टू रूल द साउथ। एनेक्स करने की कोशिश कर रहा है ना, साउथ में भी रूल करने की कोशिश कर रहा है ना, तो बोला कि एक राजधानी मेरी दिल्ली, दूसरी राजधानी मेरी यहां। इसीलिए वो नीचे जा रहा है क्योंकि साउथ किसी ने एक्सप्लोर ही नहीं किया था इतना, बोले चलो देखते हैं वहां। आर यू गेटिंग द इंटेंशन? तो सोच तो ठीक है लेकिन इंप्लीमेंटेशन लेवल पे गलती है इसकी। देवगिरी वॉज द गेट वे टू द नो लविश वेल्थ। दिस रिजल्टेड इन ह्यूज फाइनेंशियल लॉस। आफ्टर रियलाइजिंग हिज मिस्टेक रिटर्न टू दिल्ली अलोन। अब ये हरकत देखिए, उसे बाद में रियलाइज हुआ कि मैंने गलती कर दी, मैंने 100 people dying, तड़प रहे हैं, किसी को प्लेग हो गया, किसी को कोई पानी से मार रहा है, किसी के पास खाना नहीं है। जब तक ये पहुंचे तो पूछा लोग कहां हैं, बोले सब मर गए। Then he realized his mistake, क्योंकि खुद भी उसने ट्रैवल किया था 40 दिन तक, तो उसको समझ में आया कि यार मैंने गलती कर दी है ना, लोगों को या तो साथ लेके नहीं आना था, या तो अगर आते भी तो इस टाइम नहीं आना चाहिए था, इस मौसम में नहीं आना चाहिए था। और जब ये मिस्टेक रियलाइज की तो अकेले वापस चला गया। अब लोग कहाँ हैं जो बचे पुचे थे? साउथ इंडिया में
देखें मैं नॉट साउथ, साउथ इज दिस रीजन, ये नॉर्थ इंडिया का रीजन, नर्मदा सतपुरा, नर्मदा नदी और तापी नदी के ऊपर, ये नॉर्थ इंडिया, दिस रीजन इज कॉल्ड डेक्कन, महाराष्ट्र आंध्र प्रदेश वाला, और दिस रीजन इज साउथ, तो ये जो नीचे वाला है केरला तमिलनाडु, तो तमिलनाडु केरला वगैरह साउथ होंगे, बाकी डेक्कन होंगे और उसके ऊपर नॉर्थ इंडिया। ठीक है, तो डेक्कन में अगर आप कई सारे लोग वहीं रुक गए, जो शहर था जो इसने बसाने की कोशिश की, हालांकि वहां पे जा करके बैठा वो कुछ दिन, लेकिन फिर अकेले वापस चला गया। इसके सोल्जर्स डेकन में है, इसकी जो लोग हैं डेकन में, एंड ही डिडंट बॉदर टू आस्क द पीपल, ही डिडंट इवन बॉदर टू टेक देम अलोंग विद हिम बैक। तो ये अकेले चले गए और इसकी वजह से इसके लोग नाराज हुए, इसकी आर्मी नाराज हुई। तो जो दो तीन पिलर होते हैं उसमें दो पिलर तो हिल गए, पीपल, नोबल्स, आर्मी, आर्मी और लोग जो थे वो दहशत में आ गए, क्या कर रहे हैं। तो फ्यू ऑफ हिज पीपल्स एंड कमांडर्स टर्नड अगेंस्ट हिम, इस हरकत की वजह से कई सारे इसके लोग और कई सारे आर्मी कमांडर्स इसके खिलाफ हो गए एंड डिसाइडेड टू स्टे बैक। उन्होंने बोला कि हम इस आदमी के साथ नहीं रहना चाहते, इसके अंडर में नहीं रहना चाहते। तो वो लोग और वो सोल्जर्स इसी एरिया में रुक गए और इसी वजह से आप देखोगे कि ये जो रीजन है, ऑल्दो दिस वॉज नो अ टेरिटरी विच नो द तुगलक्स वुड रूल, लेकिन यहाँ पे बगावत करके इस रीजन में अगर आप देखोगे तो दो किंगडम नहीं आ जाती हैं। वन किंगडम वॉज बहमनी किंगडम और तो दूसरा था वो विजयनगर एम्पायर। तो ये जो इनिशियल फाउंडर्स थे बहमनी किंगडम के और विजयनगर एम्पायर के, ये थे कौन? ये सारे के सारे मोहम्मद बिन तुगलक की आर्मी के कमांडर्स थे जो जा करके इस एरिया पे कब्जा करेंगे, उसके खिलाफ बगावत करेंगे और ये पूरा रीजन उससे छीन लेंगे। तो ये जो येलो में देख रहे हो आप, दिस इज बहमनी और नीचे जो विजयनगर है। ठीक है, तो आई होप यू गेट द आइडिया कि किस तरह से बहमनी और विजयनगर एम्पायर एस्टैब्लिश हुए थे शुरू में, है ना। फ्यू ऑफ हिज कमांडर्स टर्न्ड अगेंस्ट हिम, डिसाइडेड टू स्टे बैक। This led to the formation of new Deccani kingdoms on by his commanders. Example, Bahmani kingdom, जिसका जो founder था वो हसन गंगू, और जिसे अलाउद्दीन बहमन शाह के नाम से भी जाना गया after he sat on the throne. हसन गंगू जो थे वो military commander थे मोहम्मद बिन तुगलक के, बगावत करके Bahmani kingdom यहाँ बसा दिया। ठीक है, विजयनगर empire में जो founder था वो हरिहर बुक्का, ये दो अलग लोग थे, हरिहर एंड बुक्का। 1336 में विजयनगर एम्पायर आ जाती, ये भी वो लोग थे जिन्होंने बगावत करके नीचे का किंगडम एस्टैब्लिश कर लिया। आई होप दिस इज क्लियर टू यू, इफ एवरीथिंग इज क्लियर देन प्लीज टाइप यस सो कैन सो दैट आई कैन मूव अहेड। प्लीज टाइप यस इन द कमेंट सेक्शन इन द चैट बॉक्स सो दैट आई कैन मूव अहेड। अगर किसी को कोई डाउट है तो तुरंत पूछ लीजिए प्लीज, मुझे रोक करके। ओके मोहम्मद इशाक, थैंक यू। ये हम लोग ने पार्ट डिस्कस कर लिया, ट्रांसफर ऑफ कैपिटल। अब इसकी वजह से हुआ क्या, आप ये देखो कि इसकी जो ट्रेजरी थी, जो राजकोष था, खजाना था, अब ट्रांसफर में पैसा लगता है ना, अग्रवाल पैकेट मूवर्स। तो जब आप पैकिंग करके सामान भेजते हो तो उसमें भेजने में पैसा लगता है ना, तो इसकी जो ट्रेजरी थी जो फुल थी वो धीरे धीरे कम होने लगी। अब ट्रेजरी इसकी हाफ हो गई बिकॉज ऑफ दिस स्टेप, अनफ्रूटफुल स्टेप, गया भी पैसा भी खर्च हुआ और उसका कोई फायदा भी नहीं हुआ, या के बैठे कहां फिर वापस दिल्ली में। तो ये कोशिश थी, ही ट्रांसफर दिस कैपिटल बट लेटर डिसाइडेड कि नहीं दिल्ली सही है। ठीक है, तो परमानेंट एस्टैब्लिशमेंट ऑफ देवगिरी भी आप नहीं देखोगे, ये वापस क्योंकि चला आया था दिल्ली। ठीक है, नाउ जो सेकंड पॉइंट है उसको डिस्कस करते हैं। ये हमने डिस्कस कर लिया ट्रांसफर ऑफ कैपिटल, अब टोकन करेंसी। एंड व्हाट इज टोकन करेंसी, व्हाट इज टोकन करेंसी? करेंसी तो आप समझ रहे हो, किसी भी इकोनॉमी का जो सबसे नो बैकग्राउंड होता है, जो बैकबोन है, वो करेंसी डिफाइन करती है। आई टोल्ड यू अबाउट रूरल एरियाज में बार्टर सिस्टम
पॉसिबल है, लेकिन अर्बन रीजन्स में बाटर सिस्टम पॉसिबल नहीं है, और इस वजह से आपको एक मीडियम ऑफ एक्सचेंज चाहिए, और इसी वजह से करेंसी का इंट्रोडक्शन हुआ था मिडवेल इंडिया में। ऑल दो महमूद गजनी ने भी कोशिश की थी सिक्के चलाने की, है ना, ये ध्यान से सुनना, मैं आपको पूरा थोड़ा सा बता रहा हूँ। महमूद गजनी ने भी सिक्के चलाने की कोशिश की थी, लेकिन वो सिंध के रीजन में लिमिटेड थे, वो चांदी के सिक्के थे, और महमूद गजनी के सिक्कों पर पंजाब तक आ गया था ना वो, आफ्टर डिफीटिंग जयपाल शाही, तो पंजाब और सिंध के एरिया में उसने कुछ सिक्के चलाए ज़रूर थे, और वो सिल्वर कॉइन थे, और वो सिल्वर कॉइन्स पर उन जो पीछे अगर पलट के देखोगे फोटोग्राफ्स अवेलेबल है, तो पीछे की तरफ गॉडेस लक्ष्मी की फोटोज थी। घोरी ने भी ये काम किया था, उसने भी सिक्का चलाने की कोशिश की, क्योंकि बिना सिक्के के आप एम्पायर कंट्रोल नहीं कर पाओगे, ट्रेड एंड कॉमर्स कंट्रोल नहीं कर पाओगे। आगे चल करके इल्तुतमिश करेंसी रिफॉर्म करेगा, टंका जीतल लेकर के आएगा, वो काफ़ी टाइम तक चलेगा, बलबन उसे गोल्ड कॉइन जो टंका था गोल्डन टंका इंट्रोड्यूस कर देगा, अलाउद्दीन के टाइम पर भी जो करेंसी थी उसका नाम टंका ही था, है ना, इसके टाइम पे जो करेंसी वो भी गोल्डन टंका ही थी, है ना, तो टंका नाम चलता चला आ रहा है। तो ये जो आप देख रहे हो दिस इज द गोल्डन टंका, है ना, और बाद में फिर ये चेंज करता है, ये टंका के बाद फिर आगे चल करके यू नो इसे दिनार का नाम देगा, खैर वो तो अलग चीज़ है, अलग डिस्कशन है। टोकन करेंसी जो थी, टोकन मतलब क्या, टोकन एज इन अ मीडियम ऑफ एक्सचेंज लाइक पेपर, आज की डेट में सिक्के बनते पेपर्स करेंसी है, तो टोकन जैसे अगर जिनको इकोनॉमी का बैकग्राउंड अगर याद हो तो आरबीआई कंट्रोल्स दिस, है ना, और ये इंट्रोड्यूस किया इसलिए गया था इजी फैसिलिटेशन ऑफ ट्रेड एंड कॉमर्स इन इंडिया। टोकन करेंसी की अगर बात करूं तो दिस इज द मीडियम, जहां पे आप नोट पे लिखा होता है, नोट पे लिखा होता है कि यू नो आई प्रोमिस टू पे द बियरर द सम ऑफ रुपीज 1000 और 500 व्हाटएवर इट इज, तो वो क्या है, वो प्रॉमिस है गवर्नमेंट की। अदरवाइज अगर वो प्रॉमिस ना रहे, नीचे गवर्नर का साइन ना रहे, फाइनेंस मिनिस्टर का 1 रुपए के नोट पे साइन ना रहे, तो वो प्रॉमिस की कोई बेसिस ही नहीं है। अगर वो प्रॉमिस नहीं है तो वो कागज का टुकड़ा ही है जो पार्टी ए को पार्टी बी को देना है, दैट इज अ मीडियम ऑफ एक्सचेंज ना, हाँ ये टुकड़ा पकड़ो और जो तुम इससे खरीदोगे वो तुम्हें सरकार दे देगी, मीडियम ऑफ एक्सचेंज टोकन। अगर गवर्नमेंट नहीं रही तो भी वो पेपर का टुकड़ा, अगर वो प्रॉमिस नहीं है तो वो पेपर का टुकड़ा, वैल्यू खत्म हो जाएगी। तो टोकन करेंसी ऐसे देखो तो एशिया में पहली बार कुबलई खान लेकर के आता है, कुबलई खान मंगोलिया, चाइना मंगोलिया रीजन, लेकिन इंडिया में पहली बार इसने इंट्रोड्यूस किया। अब उस जमाने में जो गवर्नमेंट आज काम कर रही है टोकन करेंसी, उस जमाने में 700 साल पहले इसके बारे में सोचना भी एक बहुत बड़ा अचीवमेंट था कि आप इस तरह की चीज निकालोगे। पेपर करेंसी नहीं निकाल रही थी, कॉइन्स पे ही, लेकिन उसका आइडिया देखो आप, टोकन करेंसी। अब ये अगर चीज समझ में आ गई हो तो ये समझो कि हमने डिस्कस किया उसका खजाना तो खाली हो गया, और मतलब हाफ हो गया। तो अब होता है ना कि आदमी के जब खर्चे ज्यादा हो जाते हैं, हॉस्टल में अगर आप रहते हो 8000 रुपये, नो 10000, जितना भी आपके फादर आपको देते हैं महीने का खर्चा, 1 तारीख को पैसा पड़ा 5 तारीख तक सब खत्म हो जाता है, 1 तारीख को पान वाले को पैसा देना जरूरी है क्योंकि तो होता है चलता है, तो भाई उसको उधार क्लियर नहीं करोगे तो फिर काम कैसे चलेगा, तो सब उस चीज के लिए पैसा देना जरूरी है, फिर दोस्तों को पार्टी देना भी जरूरी है, पैसा आया है अब तो राजा बने हैं, छोटी मोटी पार्टी 2 तारीख 3 तारीख 4 तारीख को कहीं घूमने निकल जाओगे, कभी मैकडी कभी कुछ किसी के साथ, लॉट कैन हैपन ओवर कॉफी, है ना, 5 तारीख 6 तारीख तक आते आते पैसा खत्म, या पैसा बहुत कम तो लगता है अरे नहीं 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 खिचड़ी खाएंगे, KFC नहीं खाएंगे खिचड़ी खाएंगे, तो आदमी एक्सपेंसेस को कंट्रोल करने की कोशिश करता है। आर यू गेटिंग द आइडिया? तो उसी तरीके से अगर आप देखो तो यहाँ इसका जो ये ट्रेजरी है ये कम हो रही है, तो ये अपने एक्सपेंस कंट्रोल करने की कोशिश करेगा। अब मेजर एक्सपेंसेस क्या थे,
गोल्ड इंपोर्ट, कर्नाटका का रीजन तो अनस्टेबल है, उधर की टेरिटरी पर एडमिनिस्ट्रेशन करना आसान नहीं है इनके लिए। तो अगर आप देखोगे तो इंडिया में सबसे ज़्यादा गोल्ड कहाँ पाया जाता है, कर्नाटका रीजन, कर्नाटका में ये कंट्रोल है नहीं, तो यहाँ की माइंड से ये गोल्ड निकाल नहीं सकते, तो इन्हें इम्पोर्ट करना पड़ेगा। अब गोल्ड इम्पोर्ट आसान तो होता नहीं, आज की गवर्नमेंट के लिए भी ये बहुत बड़ा चैलेंज है ना। जब पैसा कम हुआ तो बोला कि नहीं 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 गोल्ड इम्पोर्ट नहीं कराएंगे, तो गोल्ड इम्पोर्ट नहीं कराओगे तो गोल्डन टंका कैसे बनेंगे, है ना। तो यही आइडिया था इसका कि गोल्ड की जगह कोई और मेटल यूज कर लेते हैं, सपोज एक्स, कॉपर, एल्यूमिनियम, कुछ भी। लेकिन गोल्ड कॉइन जो है, इससे अगर 10 किलो आप चावल खरीदते हैं तो इसको दे करके भी आपको 10 किलो ही मिलेगा। तो ऑल्दो द इंट्रिंसिक वैल्यू, जो गोल्ड की कीमत है वो ज्यादा है, जो कॉपर की होगी वो कम होगी, ऑल्दो द इंट्रिंसिक वैल्यू इज डिफरेंट बट द मार्केट वैल्यू इज द सेम। आर यू गेटिंग द आइडिया? गोल्ड का सिक्का दे के 10 किलो चावल मिला तो वो सिक्का दे करके भी 10 किलो चावल ही मिलेगा। तो इक्वालिटी थी, इंट्रेंसिक वैल्यू डिफरेंट थी, टाइप ऑफ मेटल वॉज डिफरेंट, बट चीज वही मिल जाती थी आपको। तो जब गोल्ड कमी हुई तो इसने गोल्डन टंका बनाने बंद कर दिए। एज ही वॉज फेसिंग इकोनॉमिक क्राइसिस, ये सेकेंड पॉलिसी डिस्कस कर रहे हैं हम लोग, पहले हम लोग ने कर ली ट्रांसफर ऑफ कैपिटल, नाउ इंट्रोडक्शन ऑफ टोकन करेंसी। एज ही वॉज फेसिंग इकोनॉमिक क्राइसिस एंड अ शॉर्टेज ऑफ गोल्ड एंड सिल्वर, दस ही इंट्रोड्यूस अ न्यू टोकन करेंसी। कुछ टाइम के लिए टोकन करेंसी चला दी थी कि भाई जब सल्तनत शुरू होगी तो फिर देखेंगे, कॉल्ड बिरंज। ठीक है, ये नाम जरूर याद रखिएगा, यूपीएससी आस्क्ड मेनी टाइम्स बिरंज वॉज एसोसिएटेड विद होम, या बिरंज किस चीज से था, या फिर तो रूलर्स फिर नाम सामने उनके करेंसीज और बोला था मैच द फॉलोइंग काइंड ऑफ थिंग्स, तो इस तरह के क्वेश्चन आते हैं। बिरंज इसने टोकन करेंसी के नाम पर निकाला था, ऑल्दो हिज करेंसीज नेम वॉज टंका और बाद में दिनार और अदल ये सब रहेगा, लेकिन जो टोकन करेंसी थी, जो टेम्प्रेरी करेंसी थी, उसको बिरंज कहा गया। ही इंट्रोड्यूस्ड अ टोकन करेंसी कॉल्ड बिरंज, मैंने शायद ज्यादा ही इसको हाईलाइट कर दिया है, मैं लिख देता हूँ BIRANJ, विच वॉज अ कॉपर कॉइन हैविंग वैल्यू इक्विवेलेंट टू द गोल्ड कॉइन। पॉइंट समझ में आया था ना? ठीक है, तो बिरंज जो था वो कॉपर कॉइन था। आगे चल करके उसकी जो छोटी, जैसे रुपए और पैसे होते हैं, तो रुपए समझ लीजिए बिरंज, जो छोटी वाली वो कॉइन था वो ब्रास कॉइन था, पैसा था वो बिरंज था। तो दो तरह के बिरंज, ये था बड़ा वाला, तो कॉपर एंड ब्रास कॉइन वो निकालता है। हैविंग परचेजिंग वैल्यू, परचेजिंग पावर इक्वल टू दैट ऑफ गोल्ड एंड अदर कॉइन्स। आई होप दिस पॉइंट इज क्लियर, अगर नहीं समझ में आया तो पूछ लेना तुरंत रोक के मुझे। ठीक है, इट वॉज अ गुड स्टेप बट देन ही मेड अ मिस्टेक। अब प्रॉब्लम क्या थी? एक तो आप करेंसी चेंज कर रहे हो, ठीक है, सोच सही है, आप मेटल चेंज कर रहे हो, जरूरत भी थी क्योंकि इकोनॉमिकली पॉसिबल नहीं था, स्टेबिलिटी खत्म हो रही थी इकोनॉमिक, तो ये चीज तो अच्छी थी कि आपने नई करेंसी लेके आई और कॉपर को सोचा उस जमाने में। लेकिन प्रॉब्लम ये थी कि जो नए सिक्के बनाए वो नकली थे, नॉट नकली बट जैसे आप RBI अगर मान लीजिए 2000 का नोट हटा करके, 1000 का नोट हटा करके अगर 2000 का नोट लेके आ रही, तो आप उसी सिनेरियो को सोचो, 1000 का नोट हटाया 2000 का लेके आ गए, डिमोनेटाइजेशन कर दिया। अब हुआ क्या कि आप बोल रहे हो कि 1000 के नोट को बदलिए, है ना, 2000 का चलेगा, 1000 का खत्म, नॉट अ लीगल करेंसी एनी मोर, तो लोग लाइन में ATM के बाहर खड़े हो गए। एंड यू हैव सीन दी क्राइसिस आफ्टर 8 नवंबर 2016, क्या हुआ था उस टाइम, कितने लोग परेशान थे। तो इस चक्कर में यहाँ के भी लोग परेशान हुए थे, वो भी लाइन में लग गए ATM के जमाने में। और जो नोट नया निकाला, सपोज मान लो अगर वो जो नया 2000 का नोट है उस पे कोई वो ही नहीं है कि भाई आप चेक करो कि ये स्टेट ने निकाला है या नकली किसी ने फोटो स्टेट करके बनाया है। जब भी नोट इशू करती है RBI तो उसमें प्रिकॉशनरी मार्क्स होते हैं, जैसे उठा के देखोगे तो पट्टी दिखाई देगी, गांधी जी दिखाई देंगे, ट्रांसपेरेंट कुछ कूल वूल दिखाई देगा, तो दैट कलर वलर चेंज होगा। दीज आर प्रिकॉशंस विच इंश्योर्स दैट दिस करेंसी, दिस नोट इज रियल, ये स्टेट ने बनाया है, कोई फ्रॉजरी का काम या कोई फोटो स्टेटेड नोट नहीं है।
इशू इसके साथ ये था, ध्यान से सुनना, इस इशू इसके साथ ये था कि इसने बोला कि भाई अब गोल्ड और नो ये जो सिल्वर कॉइन है इसकी जगह इक्विवेलेंट परचेजिंग पावर पे हम एक कॉपर कॉइन निकाल लें, चीज आपको मिल जाएगी लेकिन कॉपर कॉइन। अब कॉपर कॉइन जो इसने निकाला उस पे कोई भी एनग्रेविंग नहीं थी, चपटा सिक्का था। अब कॉपर का चपटा सिक्का बनाना मुश्किल है क्या? तो अगर आप स्ट्रीट का सिक्का देखो और जो नकली जो गोल्डस्मिथ बना लिया करते थे उस टाइम कॉपर का और बाकी जो स्मेल्टर में चलता था वो सिक्का देखो तो दोनों ही रियल लग रहे थे। इसमें जो स्ट्रीट वाले सिक्का है उसमें कोई प्रिकॉशन था ही नहीं, कुछ भी इनग्रेविंग थी ही नहीं, कायदे की पता ही नहीं चल रहा था ये स्ट्रीट ने बनाया है कि किसने बनाया है ना। तो इट वॉज अ गुड स्टेप टू चेंज टू विरंज कॉपर क्वाइन, बट ही मेड अ मिस्टेक दैट ही इशूड द न्यू करेंसी विदाउट एनी प्रिकॉशंस विच लेड टू फॉर्जरी। एनग्रेवर स्टार्टेड मिंटिंग क्वाइंस एट देयर होम्स। हर आदमी घर पे ही सिक्का बना रहा, फोटो स्टेट कर रहा है नोट को, समझ रहे हो आप रिलेशन, समझ रहे हो लिंक है ना। दस ही वॉज टू फिड विदड्रॉ द टोकन करेंसी। अब इनको खबर मिल गई, फिर इसको अपनी गलती समझ में आई। देखो पॉलिसी अच्छी बनाई, सोच भी अच्छी थी लेकिन ब्लंडर कर दिया। अब इसे अपनी मिस्टेक रियलाइज हो रही है कि हमें प्रिकॉशन लेकर के आराम से और अच्छा क्वालिटी नोट निकालना चाहिए ना, चाइनीज पेपर नहीं इस्तेमाल करें जिसका रंग छूट रहा हो, काइंड ऑफ थिंग्स विच हैपेंड। वो इश्यूज आए थे पता नहीं सही थे कि भी नहीं, तो इसको अपनी गलती रियलाइज हुई कि यार नहीं प्रिकॉशन तो लेना चाहिए था, है ना। फिर इसने दूसरी बेवकूफी की, इसने कहा कि जो नए सिक्के आपको डिस्ट्रीब्यूट किए गए हैं उसे आप ले आओ और जो पुराने सिल्वर वाले चलते थे उसे ले जाओ। अब बेवकूफी देखो क्यों है ये, एक बार फिर से लाइन में लगना पड़ा लोगों को। दूसरा, कॉपर की जो मेटल वैल्यू है वो हाई है कि सिल्वर की मेटल वैल्यू हाई है? बहुत ध्यान से सुनना, कॉपर जो है दैट हैज वो बहुत सस्ता मिलता है, सिल्वर उससे महंगा मिलता है। अब ये क्या बोल रहा है कि जो पुराने कॉपर कॉइन्स थे उसे एक्सचेंज कर लो, वो मुझे दे दो और पुराने खजाने में से निकलवा करके हम आपको सिल्वर कॉइन फिर से वही बटवा देते हैं, क्योंकि वो प्रिकॉशन था नहीं। अब लोगों के लिए कॉपर कॉइन बनाना आसान था और उसके बदले अब क्या मिल रहा है, सिल्वर कॉइन पिघला करके सिल्वर के आभूषण बना लो, नेकलेस बना लो, कुछ भी कर लो, तो इंट्रिंसिक वैल्यू सिल्वर की ज्यादा थी। तो अभी तक जिन्होंने कॉपर कॉइन नहीं बनाया था वो बना करके थैला भर भर के लेके पहुंच गए नकली सिक्के। अब क्या पता कि कौन सा असली कौन सा नकली है, और थैला भर करके सिल्वर के सिक्के ले आए, उसे पिघलाया और उसे मार्केट में अलग अलग चीजें बना के बेचना शुरू किए, बहुत पैसा कमाए। मतलब आप समझ लो सिनारियो, अगर नहीं समझ पाए हो तो इस चीज को समझ लो, समझ लो इसको, अगर इस चीज को नहीं समझ पाए हो कि 1,000 रुपए का नोट हटाया, 2,000 का नकली नोट आ गया मार्केट में। अब बोल रहे हो कि 2,000 का नकली नोट ले आओ और 1,000 का जो नोट है उससे एक्सचेंज कर लो, ओरिजिनल नए जो प्रिकॉशन वाला था। तो लोग नकली नोट लेके पहुंच गए, 1,000 का ओरिजिनल असली नोट ले लिया आरबीआई वाला, है ना। दैट वॉज अ ब्लंडर, मेड अ मिस्टेक अगेन बाई आस्किंग द पीपल हैविंग टोकन करेंसी कौन सी बिरंज टू एक्सचेंज इट विद ओल्ड सिल्वर कॉइन्स। कंटेम्प्रेरी हिस्टोरियन जियाउद्दीन बर्नी मेंशंस दैट मेजोरिटी ऑफ द ब्लैकस्मिथ्स वर हिंदू। रिलीजन का इसमें देखो कोई रोल नहीं है लेकिन मेजोरिटी ऑफ देम वर हिंदूस, ठीक है। एवरी हाउस होल्ड विच हैज नॉट येट मिंटेड इट ऑल्सो स्टार्टेड मिंटिंग इट एंड द रिजल्ट वॉज द वैल्यू ऑफ द कॉइन डिक्रीज। इन्फ्लेशन हो जाएगा ना, अगर सर्कुलेशन में करेंसी बहुत ज्यादा आ जाती है तो चीजें महंगी मिलने लगेंगी, क्योंकि एवरीबडी कैन अफोर्ड इट। वैल्यू ऑफ द कॉइन डिक्रीज एंड कॉइन बिकेम वर्थलेस एज स्टोन। ये लिखता है जियाउद्दीन बर्नी अपनी किताब में, सिक्कों की कीमत कौड़ियों के जैसे हो गई थी। विच ऑल्सो डिसरप्टेड ट्रेड एंड कॉमर्स ड्यूरिंग हिज टाइम एंड फॉर्मूला इज इक्वल टू ई। इकोनॉमी खत्म तो एम्पायर भी डाउन आ रहेगा, गेटिंग दिस पॉइंट। एज द स्टेट हैड टू एक्सचेंज इट इन ह्यूज क्वांटिटी दस अगेन इट लेड टू इकोनॉमिक क्राइसिस। अब खजाना तो वैसे ही आधा हो चुका था बिकॉज ऑफ दिस इशू, और सिक्के एक्सचेंज करने के लिए लोग लाखों की तादाद में आ गए, तो खजाना, अब पैसा प्रॉमिस किया तो सिल्वर कॉइन दोगे तो दोगे ही ना, भगा तो सकते नहीं, तो खजाने में अब इतना ही पैसा बचा था 1%।
सारे सिक्के लोग ले गए, तो इनकी अय्याशियां अब हो नहीं सकती, कम हो गई। आर यू गेटिंग द पॉइंट? अगर किसी को डाउट है तो पूछ लो, क्योंकि यहां ये चीज समझनी बहुत जरूरी है। ठीक है, यस टाइप कर दो कमेंट में, मैं देख लूंगा। मोहम्मद इसाक ने पूछा है, सर कंपैरिजन बिटवीन प्रेजेंट इंडिया रिफॉर्म एंड मोहम्मद बिन तुगलक रिफॉर्म। देखो, इसका कोई कंपैरिजन बेस नहीं है, लेकिन अगर आप देखोगे तो, मतलब आई डोंट वांट टू गेट इनटू द पॉलिटिक्स इन लाइव सेशन, बट अगर देखोगे तो मोर और लेस जो रूलर्स होते हैं उनके ऊपर चीज़ें बहुत डिपेंड करती हैं। जिस तरह से लोग एडवाइस लेते हैं और जिस तरह से जो एडवाइजिंग पैनल, उनका बहुत बड़ा हाथ होता है ना। और कई बार लोग क्या है करते हैं कि वो डिक्टेटर बनने की कोशिश करते हैं, है ना। जो चीज़ लोगों के लिए फ्रूटफुल नहीं है वो भी चीज़ की जा रही है। कल ही आप देखोगे तो राज्यसभा में न्यूज़ आ रही होगी, हंगामा हुआ है ना फिर से, एंड इट वाज डेथ ऑफ डेमोक्रेसी अगेन। तो एक टाइम ज़रूरी होता है, लेकिन प्रॉब्लम ये भी है कि आप को ना इंडिया में रूल करने के लिए क्रूर बनना पड़ता है। I'm not saying anything against the political parties. I'm not saying anything against the government. Let me mention this. लेकिन इंडिया का जिस तरीके से जो सोशल स्ट्रक्चर है और जिस तरह के लोग हैं और जिस तरह से महान देश है हमारा, हरकतें देख लो लोगों की, जिस तरह से लोग हैं, तो उनको संभालने के लिए द रूलर हैज टू बी क्रूअल। अब भले ही बलबन के बारे में बात कर लो या अकबर के बारे में बात कर लो, अकबर वाज आल्सो वेरी स्ट्रिक्ट लेटर ऑन इन हिज लाइफ। तो इंडिया को कंट्रोल करने वाला आम आदमी नहीं हो सकता, ही हैज टू गो थ्रू स्ट्रिंजेंट पावर्स। इसीलिए आप देखोगे मोदी जी आएंगे, सामने खड़े होंगे, हाथ जोड़ते रहेंगे, प्लीज मान जाओ, प्लीज मान जाओ, कि मास्क लगा लो, सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन कर लो, लेकिन लोगों को सुनना ही नहीं है। टाइम आता है व्हेन यू हैव टू टेक अ प्रिवेंटिव मेजर्स। पहले किसानों को लेकर के प्रॉब्लम था, फिर माइग्रेशन ऑफ लेबर्स और काफी सारी चीजें। अब गवर्नमेंट देखो, इंडिया वाले कंपेयर करते हैं ना कि बाहर के देशों में ये हो रहा है वो हो रहा है, इंडिया के सिनेरियो बिल्कुल ही अलग है। यू कैन नॉट कंपेयर न्यूयॉर्क विद इंडिया और कोरिया और बाकी जितने भी मॉडल्स हैं, और न्यूजीलैंड स्पेशली विद इंडिया, क्योंकि वहाँ की सिचुएशन अलग है, इश्यूज अलग है, यहाँ का सिचुएशन अलग है। और सबसे बड़ा जो लोग हैं उनका टेम्परामेंट बहुत अलग है, सोच बहुत अलग है। तो वहाँ बोलेंगे लॉकडाउन तो इम्प्लीमेंट हो जाएगा, इंडिया में दैट इज नॉट द सिनेरियो। इंडिया में लगता है कोरोना बुआ जी को हुआ था बचपन में। हम कोरोना से नहीं डरेंगे, कोरोना हमसे डरेगा। सी द काइंड ऑफ थिंग्स विच पीपल डू। तो इट्स एक्चुअली अगर देखो तो कर सकते हैं कंपेयर इसको मोहम्मद इशाक, लेकिन आप समझ रहे होगे कि मैं किस तरीके से आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ। मैं चलो आपको एक छोटा सा और एग्जांपल दे देता हूँ। जब इल्तुतमिश राजगद्दी पर बैठा था, इल्तुतमिश स्लेव डायनेस्टी, तो उस टाइम कई सारे मौलाना थे, उनका डेलीगेशन आया उसके पास। मौलानाओं का डेलीगेशन आता है इल्तुतमिश के पास दिल्ली में, और मौलाना बोलते हैं उससे कि भाई यू आर द रूलर ऑफ दिस कंट्री, यू रिप्रेजेंट द टर्किश रिजीम, इस देश में भी 99% नॉन मुस्लिम है, ये इसको सल्तनत, इस्लामिक सल्तनत घोषित कर दो। एंड दैट वाज अ थिंग। लेकिन वो उस चीज को सोचता है कि भाई ये जो राय दे रहे हैं ये सही है कि नहीं। कई बार होता है कि कई सारे रूलर्स वैसे ही मान लेते हैं, बट ही वो चीज सोची उसने, और उस टाइम उसके जो गुरु थे वो उनके पास गया। ही यूज टू फॉलो निज़ामुद्दीन औलिया बैक देन, और निज़ामुद्दीन औलिया द फॉलोअर मोइनुद्दीन चिश्ती। तो निज़ाम साहब से पूछता है, निज़ामुद्दीन औलिया से, कि साहब ये मौलाना लोग ये देखिए क्या के कह रहे हैं, क्या ये मैं चीज़ इम्प्लीमेंट करूँ कि ना करूँ। तो निज़ामुद्दीन औलिया ने उसका कहा कि भाई ये जो टोपी पहने हो, ये जो क्राउन है, ये कितने का है? बोलता है 5 करोड़ का है साहब, ये तख्त है ना रिप्रेजेंटेटिव है, 5 करोड़ रुपए का ताज है मेरा, स्लेव डायनेस्टी को मैं रिप्रेजेंट करता हूँ। तो बोले कि ये जो चीज तुम सर पे रखे हो इसकी वैल्यू समझते हो तुम? बोलता है हाँ सर। बोले नहीं समझते हो तुम? बोले हर आदमी की एडवाइस ले रहे हो। अब डीआईजी क्या करता है, ये हवलदार नहीं डिसाइड करेगा ना, इसीलिए तो रैंक्स है। इंस्पेक्टर की रैंक अलग होती है, हवलदार की रैंक अलग होती है, डीआईजी का ओहदा जो होता है वो बिल्कुल अलग है। Because they are on the power, on the platform,
जो उनके नो जो कैपेबिलिटी उस हिसाब से उनकी कैप होती है। हवलदार की कैप देख लो, इंस्पेक्टर की देख लो, डीआईजी की देख लो, ड्रेस अलग होती है। तो वो जो चीज़ है दैट एक्चुअली डिफाइंस देयर एक्सपीरियंस एंड मैच्योरिटी। तो पहने तो ये थे 5 लाख का क्राउन डीआईजी का, लेकिन सोच क्या थी, करने की नहीं करे, डिसीजन नहीं ले पा रहे थे। तो वही उसको कह रहा था वो कि राजा का कोई धर्म नहीं होता है, राजा का कोई धर्म नहीं होता है। अगर ये 99% लोग जो है जो नॉन मुस्लिम्स हैं, ये अगर तुम्हारे खिलाफ खड़े हो गए तो मैं तो निकल लूंगा, तुम देख लो क्या करना है। और जब ये बात उसको रियलाइज हुई तो उसे समझ में आया कि मौलाना ये अलाउद्दीन साहब क्या कह रहे थे, सॉरी निजामुद्दीन औलिया क्या कह रहे थे। और खानका से जब वो निकल के आता तो डिसाइड करता है कि आई नाउ आई हैव टू बी वेरी वाइज। तो सिचुएशन के हिसाब से चीज़ें डिफाइन होती हैं मोहम्मद इशाक, है ना। सिचुएशन जिस तरह से आएगी तो आपको लगेगा कि कुछ चीज़ें मिडवल इंडिया के साथ हैं, कुछ चीज़ें मॉडर्न इंडिया के साथ कोरिलेट होंगी, है ना। रूलर्स अपनी पॉलिसीज भी उसी हिसाब से बनाएंगे। और फिर जब ये वापस जाता है तो कॉल्स पीपल द डेलीगेशन और उसको खूब फिर मारता है। तो तुम्हारी इतनी हिम्मत कि तुम मुझे बताओगे कि देश में क्या करना है क्या नहीं करना है। तो फर्स्ट थिंग, रूलर हैज टू बी वाइज एंड ही हैज टू बी स्ट्रिक्ट, अदरवाइज काम नहीं होगा। तो खैर, आई होप दैट यू गॉट दिस पॉइंट एज वेल। तो कभी इस बारे में डिस्कस कर लेंगे। यू आई थिंक आर फ्रॉम जम्मू एंड यू माइट हैव माई नंबर ना, तो अगर चाहो तो आप कॉल करना कभी काम के टाइम के बाद, तो 5 बजे के बाद, तो आई कैन डिस्कस दैट विद यू इन डिटेल, नॉट ओवर हियर। एनीवेज, सो मूविंग फॉरवर्ड, आई होप ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी। अनफ्रूटफुल एक्सपीडिशन, अभी क्या चीज़ थी ये तीसरी पॉलिसी जो इसने की थी। हमने ट्रांसफर ऑफ कैपिटल हमने देख लिया, इंट्रोडक्शन ऑफ टोकन करेंसी देख ली, ये दोनों के बारे में डिटेल डिस्कशन कर लिया। अब अनफ्रूटफुल एक्सपीडिशन, अब ये देखो इसकी जो सिचुएशन है ना, साउथ पे ये रूल कर नहीं पा रहा है। ये जो मैप है, ये पिंकिश टेरिटरी, ये तो लास्ट में रहेगी फिरोज शाह तुगलक के टाइम की, ठीक है, लेकिन मैं ऐसे ही तो रेफरेंस ले ले रहा हूँ। साउथ पे तो ये रूल कर नहीं पा रहा है, इतनी टेरिटरी इसके अंडर में, ठीक है। और प्रैग्मेटिक डिसीजंस लेना इसकी क्वालिटी थी नहीं। अब होता क्या है कि पैसा इसके पास बहुत कम है, अब पैसा इसके पास बहुत कम है, अब इसे पैसा चाहिए। तरीका क्या है, टैक्स बढ़ा दो, लेकिन टैक्स इज अ वेरी सेंसिटिव थिंग, अगर इसको बढ़ा दिया तो लोगों में डिसकंटेंट आ सकता है, एंड दैट इज व्हाई इट इज अ वेरी सेंसिटिव इशू। तो इसने क्या किया, इसने कहा कि भाई नहीं, दूसरा जो तरीका है वो वॉर का है, कि लोगों को नो लड़ाई करो, पैसा छीनो दूसरे किंगडम्स का और उससे अपनी जो जो खजाना है उसे रिप्लेनिश करो। तो ये ही वेंट फॉर वॉर्स, ठीक है। 3 एक्सपीडिशन करने की ये कोशिश करेगा, दीज 3। एक होगा खोरासान का, इधर ये जो रीजन है मैंने आपको बताया था, खोरासान जो आज का बलूचिस्तान सिंध का एरिया है, नीचे की तरफ का पाकिस्तान अफगानिस्तान, इसे कहते थे खोरासान। कांगड़ा यहाँ है हिमाचल की तरफ, इधर पुराचिल इधर है तिब्बत में, ठीक है। तो खोरासान, कांगड़ा और कुराचिन, ये 3 एक्सपीडिशन करने की ये कोशिश करता है। लेकिन प्रॉब्लम क्या थी कि यहां पे भी ये बेवकूफियां कर जाएगा, ठीक है। वेरी इम्प्रैग्मेटिक डिसीजन। और देखो मंशा जो है वो सही है कि अगर आपको पैसा कमाना है तो आप लूट के भी कमा सकते हो। नेबरिंग जो टेरिटरीज थे उनको कंट्रोल में लाना भी बहुत जरूरी था। मंगोल यहां पे काफी उत्पाद मचा रहे थे कुराचिल के रीजन में, उन्हें भी कंट्रोल करना जरूरी था। लेकिन वही है ना कि आप करना अच्छा चाहते हो लेकिन ब्लंडर कर देते हो, वही चीज देखोगे आप। इंडिया हैज बीन फॉलोइंग द फंडामेंटल पॉलिसी ऑफ नो लिव एंड लेट लिव, बट ही ट्राइड टू कंट्रोल द नेबरिंग टेरिटरीज एंड फेल्ड। कैसे देखते हैं, अनफ्रूटफुल एक्सपीडिशन नंबर 1, खोरासान एक्सपीडिशन इधर वाला, ये वाला रीजन इधर का, ये एक्सपीडिशन। अब ये खोरासान के लिए जब ये ट्राई कर रहा था तो उस टाइम आप समझो कि इधर की टेरिटरी में ईरान के राजा थे, ये अफगानिस्तान का रीजन, ये पाकिस्तान का और इधर ईरान का, ठीक है। ईरान का जो राजा था उस टाइम था अबू जैद, अबू जैद, ठीक है। और इधर जो मंगोल का रीजन का एक कमांडर था, सॉरी ही वाज अ प्रिंस ऑफ अ टेरिटरी बट आल्सो अ कमांडर, तो उसका नाम था
नाम क्लिक नहीं कर, अभी मैं बता दूंगा। तो ईरान का जो रूलर है वो अबू जैद, ठीक है। इधर की टेरिटरी का कमांडर एक प्रिंस, और एक टेरिटरी का रूलर तरमा शरीन। तरमा शरीन अब होता क्या है, ध्यान से सुनिएगा इस कहानी को, खोरासान एक्सपीडिशन समझ में आ जाएगा। तरमा शरीन वॉज अ नेटिव ऑफ दिस प्लेस। इसने इसकी किंगडम पे अटैक करने की कोशिश की, ही ट्राइड एंड अटैक हिम, लेकिन तरमा शरीन हार जाता है, बंदी बना लिया जाता है। अब जब तरमा शरीन बंदी बनता है तो इसने इस्लाम कबूल कर लिया, तो मोहम्मद बिन तुगलक इसे छोड़ देता है। शर्त ये रखी थी कि इस्लाम कबूल कर लो हम तुम्हें छोड़ देंगे। लेटर ऑन मोहम्मद बिन तुगलक इसकी बातों से इम्प्रेस हो जाता है, और इस्लाम कबूल कर लिया तो उस तरह की बातें होती हैं, एंड ही वॉज वेरी मच इम्प्रेस विद द पर्सनैलिटी ऑफ तरमा शरीन। तो तरमा शरीन अब मोहम्मद बिन तुगलक का दोस्त बन गया है। कौन? मंगोली इन्वेडर, सॉरी मंगोली प्रिंस, टेरिटरी रूलर। अब क्या है, इसके कोर्ट में बैठ के इसे एडवाइस कर रहा है। अब ये गेम खेल रहा था, ये ध्यान रखिएगा, ये गेम खेल रहा था। तरमा शरीन ने कहा कि जो ईरान का राजा है अबू जैद, ये एक बच्चा है 5 साल का, ध्यान से सुनिएगा, अबू जैद इज 5 years old, है ना। तो तुम क्यों नहीं इसके ऊपर अटैक करते हो, अपनी आर्मी ले जाओ, अटैक करो इसके ऊपर, और पैसा मिलेगा, तुम्हें पैसे की जरूरत है, तो ईरान में तो पैसे की कमी नहीं है, ईरान उस समय का पर्शिया का रीजन, ईरान वगैरह में तो पैसे की कमी है नहीं, तो वहां पे तुम्हें बहुत पैसा मिलेगा, तो जाओ। ये उसने एडवाइस दी तरमा शरीन ने, द मंगोली रूलर, कि जाओ इधर अटैक करो। इसने अपने लिए अलग से 3 लाख सोल्जर की आर्मी बनाई, अलग से खोरासान के लिए। ये ध्यान रखिएगा, स्टैंडिंग आर्मी है, सेपरेट आर्मी है, अलग से रिक्रूटमेंट किया 3 लाख सोल्जर्स का। लेकिन सोल्जर ने बोला कि भाई तुम जिस तरह के काम करते हो, लोगों को छोड़ के चले जाते हो, हम तुम्हारे साथ काम नहीं करेंगे। उनको अपीस करने के लिए 2 साल की सैलरी एडवांस में दे दी, भैया आओ काम करो, 2 साल की सैलरी एडवांस में दे रहे हैं, अब पैसा किसे नहीं चाहिए। उन्होंने बोला ठीक है चलो, 2 साल की सैलरी, चलो लाओ कॉन्ट्रैक्ट लाओ, साइन कर दिया। 3 लाख सोल्जर्स की अलग से आर्मी उसने खोरासान के एक्सपीडिशन के लिए बनाई, 2 साल का पैसा उन्हें एडवांस में दे दिया, ठीक है। जब आर्मी तैयार हुई तो कुछ पॉलिटिकल सिचुएशन इस रीजन की, सिंध की, चेंज हुई, विच वॉज नॉट इन हिज फेवर, क्योंकि क्रॉस करना था ना इसको। और बाद में पता चला कि जो ईरान का राजा अबू जैद है, ये 5 साल का बच्चा नहीं, ये 83 साल का बुड्ढा था। बच्चे को हराना आसान है लेकिन बुड्ढा तो वाइज मान। और उसे पता चला कि तरमा शरीन उसके साथ गेम खेल रहा था, ताकि यू नो ये जाए और उस अबू जैद इसे मार दे, और ये दिल्ली पे ये तरमा शरीन कब्जा कर ले, इसका गेम प्लान था। उसे पता चल जाता है अबू जैद के बारे में। अब अबू जैद से लड़ने की हिम्मत नहीं, क्योंकि सिंध क्रॉस करना है, उधर का पॉलिटिकल सिचुएशन थोड़ा चेंज हो गया, तो उसने ये प्लान ड्रॉप कर दिया। अब एक चीज देखो, 3 लाख की सोल्जर की जो आर्मी है अलग से जो इसने रिक्रूट की वो तो है ही है, 2 साल का पैसा भी एडवांस दे दिया, तो क्या सोल्जर पैसा वापस करेंगे अगर प्लान ड्रॉप हुआ? नहीं। तो ये जो ट्रेजरी थी ये और कम हो गई, ऐसे भी पैसा बर्बाद करते चला जा रहा है। मिस्टेक, रिक्रूटिंग अ सेपरेट आर्मी ऑफ 3 लाख सोल्जर्स, पेड देम 2 ईयर सैलरी इन एडवांस, बट लेटर ड्रॉप द प्लान, रिजल्ट फाइनेंशियल लॉस, ट्रेंड अनएम्प्लॉयड सोल्जर्स हु लूटेड पीपल, ट्रेनिंग तो मिली है, पावर का फायदा उठाएंगे, एंड देन क्रिएटेड लॉ एंड ऑर्डर इशूज। तो सोल्जर्स ने बगावत कर दिया, भाई ट्रेनिंग मिली है, पैसा नहीं मिल रहा है, और कमाने की इच्छा है, हाथ में तलवार है, तो लोगों को लूटना शुरू कर दिया। तो खोरासान एक्सपीडिशन, आई होप दिस इज क्लियर टू यू, खोरासान एक्सपीडिशन, तो ये 3 में से पहला था। दूसरा कांगड़ा एक्सपीडिशन। अब कांगड़ा है कहाँ? हिमाचल प्रदेश। ये कहाँ बैठे हैं? दिल्ली। मौसम क्या है? दोनों का अलग। ये सर्दियों के टाइम कांगड़ा चले गए, उधर जो सिंध का रीजन था उसकी पॉलिटिकल स्टेबिलिटी को नो टेस्ट करना था, वहाँ पे थोड़ी सी शांति लानी थी, सप्रेस करना था रीजन में रिवोल्ट्स वगैरह, तो ही वेंट फॉर एक्सपीडिशन इन कांगड़ा। खुद नहीं गया, इसने कमांडर्स को भेजा अपने, उसके कुछ भाई थे, कुछ ट्रस्टेड जनरल थे, खुद दिल्ली में था लेकिन आर्मी को ये भेजा करता था। तो खोरासान की टेरिटरी में जो सॉरी
कांगड़ा की टेरिटरी में जब इसकी आर्मी एंटर की तो सबसे पहली चीज दे वर नॉट फॉर ट्रेन फॉर माउंटेनियस वॉरफेयर, गुरिल्ला वॉरफेयर, माउंटेनियस वॉरफेयर। इनकी जो आर्मी थी वो जमीन पे प्लेन जमीन पे लड़ाई करने के लिए ट्रेन थी। अब पहाड़ में पहुंच गए, पहाड़ में लड़ना आसान है क्या, खास करके जब गुरिल्ला वॉर हो रहा हो। साथ ही साथ बर्फ गिरने लगी, आधे से ज्यादा आर्मी ठंड और खाने की कमी से मर गई, फ्रॉस्टबाइट हो गया बर्फ में चलते चलते। अब ये लोग जहां के थे वहां तो डेजर्ट है ना, सूखा एरिया, उनको बर्फ पता ही नहीं। अब जब क्रॉस करते थे तो अवॉइड करते थे, लेकिन पूरी की पूरी आर्मी वहां उसकी फंस गई कांगड़ा के एरिया में, और पूरी की पूरी आर्मी वहां पे एलिमिनेट कर दी गई वहां के लोकल रूलर और वहां के ट्राइबल्स के थ्रू। तो कांगड़ा का जो एक्सपीडिशन था, आपने आर्मी जो भेजी, लॉस ऑफ मैन हुआ कि नहीं? अब उनको रिप्लेस करने के लिए फिर से रिक्रूट करना पड़ेगा, फिर से पैसा देना पड़ेगा। आर यू गेटिंग माय पॉइंट? कांगड़ा रेबेलियन इन कांगड़ा अगेंस्ट हिम, सेंट आर्मी ऑफ 10,000, सप्रेस्ड देम बट नॉट ट्रेन टू फाइट इन हिली टेरेन। सोल्जर बिकेम द विक्टिम ऑफ गुरिल्ला वॉर, कोल्ड वेदर, इंजरीज, डिजीजेस एंड दस वर एलिमिनेटेड। तो पूरी आर्मी इसकी कांगड़ा में खत्म, खोरासान फेल हो गया, कांगड़ा फेल हो गया। आर यू गेटिंग माय पॉइंट? तीसरा कुराचिन। अब कुराचिन कहाँ है? तिब्बत में। अब तिब्बत में मंगोली अनरेस्ट था, तो ये चाहता था कि यहाँ के टेरिटरी में थोड़ी स्टेबिलिटी आए, तो तिब्बतियों को सबक सिखाया जाए। सोच सही है, नेबर है ना, पड़ोसी परेशान करेंगे, अब कल को यहाँ आ गए फिर इंडिया में अटैक कर देंगे। तो यहाँ पे स्टेबिलिटी लाने के लिए इनको कंट्रोल करना जरूरी था। तो इसने प्लान बनाया कि कुराचिल पे जो रीजन है उस पर हम कब्जा करेंगे। अब इधर का जो टेरिटरी, अगर आपको यहाँ जानी है तो जाओगे कहाँ से? दिल्ली से उत्तराखंड क्रॉस करोगे, फिर तिब्बत में जाओगे, ठीक है? नहीं तो उत्तराखंड के जो राजा थे वो भी परेशानी खड़ी कर रहे थे। तो इसने एक आर्मी भेजी, और इसके साथ जो मतलब जो आर्मी को लीड कर रहा था वो उसका कजिन था, ठीक है? ऑल्दो खुद नहीं गया, कजिन को भेजा और उसकी आर्मी थी। यहाँ ध्यान दीजिए, इसने यहाँ के जो कुमाऊँ गढ़वाल रीजन के जो रूलर्स थे उसे कंट्रोल करने की कोशिश की। ही सक्सीडेड इन दैट, कुमाऊँ गढ़वाल रूलर्स को कंट्रोल कर लिया। लेकिन फिर इसने लेटर भेजा कि बेटा जाओ हिमालय क्रॉस करो, क्रॉस द माइटी हिमालयाज एंड एंटर इनटू तिब्बत एंड कंट्रोल नो द चाइनीज, नॉट द चाइनीज बट दीज पीपल। सोच देखो, इसकी जिद देखो, लोग बोलते रह गए हिमालय क्रॉस करना आसान नहीं, बोला वो हमसे मतलब नहीं, जाओ। और इसकी आर्मी हिमालय क्रॉस करने की कोशिश करती है जिद में, इसकी जिद थी, इक्विपमेंट थे नहीं, ठंड जबरदस्त थी, खाना पीना मिला नहीं, ऊपर से एवलांच हो गया, एवलांच, पूरी की पूरी आर्मी इसकी एलिमिनेट हो गई अंडर द इवेंट ऑफ एवलांच। तो यहां भी आर्मी मर गई कांगड़ा एक्सपीडिशन, पुराचिल में भी आर्मी खत्म हो गई। तो तीनों के तीनों फेल्ड एक्सपीडिशन थे, कोशिश की लेकिन बेवकूफियों की वजह से कुछ भी हाथ नहीं लगा। पुराचल के बारे में डिस्कस कर रहे थे, सेंट एन आर्मी टू कुमाऊँ गढ़वाल रीजन टू कंट्रोल द रूलर्स ऑफ उत्तराखंड, जहां पे उसकी जो इंपीरियल आर्मी थी वो सक्सीड कर गई थी, लेकिन लेटर डिसाइडेड टू एंटर इनटू तिब्बत, ऑर्डर्ड फ्रॉम क्रॉसिंग द माइटी हिमालयाज व्हिच प्रूव्ड टू बी डिजास्ट्रस एज आर्मी बिकेम द विक्टिम ऑफ एवलांच। आई होप दिस इज क्लियर टू यू। दीज अनप्रैग्मेटिक स्टेप्स, कौन से स्टेप्स? ये तीनों, दीज अनप्रैग्मेटिक स्टेप्स वर अनफ्रूटफुल, led to loss of both the army as well as the treasury, which increased the financial burden. And now he was in need of money. Now he was in need of money. अब पैसा चाहिए, कहां से लेके आए? वॉर से तो निकला नहीं, और ये जो ट्रेजरी है ये नेगेटिव में चली गई, मिनिमम बैलेंस, ये तो अभी 1% थी, अब ये -1% पे आ गई, उधार लेने लगे ये, किसी तरह से काम चल रहा था इनका, है ना? तो अब इसके सामने एक बहुत बड़ा चैलेंज था कि अब क्या किया जाए। ये तीन पॉलिसीज की वजह से, अगर आप देखो, ये तीन पॉलिसीज की वजह से इसने सारा का सारा खजाना लुटा दिया था, और इसके नोबल्स तो इसके ऊपर मतलब उनको समझ में आ गया था कि ये ही इज नॉट द मैन ऑफ द मोमेंट। लोगों को समझ में आ गया कि इससे कुछ एक्सपेक्टेशन रख नहीं सकते, नोबल्स का विश्वास उठ चुका था, और हालत ऐसी हो गई थी कि नोबल्स इसे एडवाइस भी नहीं किया करते थे, क्या
आदमी है, भैंस के आगे बीन बजाने के जैसा। तो नोबल्स का भी साथ छूट गया, लोगों का भी साथ छूट गया, आर्मी वैसे ही खत्म हो गई थी। तो इसके लिए तो ये सिचुएशन संभालना बहुत मुश्किल हो गया था। अब टैक्स की जो बात मैंने की, वॉर तो पॉसिबल था नहीं, फ्रूटफुल था नहीं। अब ये टैक्स की तरफ आएगा। अब टैक्स भी कैसे होते हैं, एक होता है डायरेक्ट जैसे इनकम टैक्स ये वो, दूसरा होता है एग्रीकल्चरल कि आप कृषि से कुछ भी परसेंट बढ़ा दो अपना, जैसे 10% था ना, तो आप डायरेक्टली लोगों से कुछ तरह का टैक्स ले लो, या एग्रीकल्चर फील्ड में कुछ कर लो, या कुछ इम्प्रूवमेंट कर दो मार्केट में, तो काम बन जाएगा। ठीक है, अब ये टैक्स जो था ये इसने बहुत ज़्यादा बढ़ा दिया था, दैट इज़ वाई इट वॉज कॉल्ड हॉरिबल टैक्स रिफॉर्म। डायरेक्टली कुछ चीजों को इंड्यूस करने की कोशिश की थी, दैट वॉज दीवाने अमीर को ही। ठीक है, तो दीवाने अमीर को ही इसने एक डिपार्टमेंट बनाया। मैंने बोला आपको, दीवान जहां लगाओ वो समझ लो डिपार्टमेंट है, अमीर को ही। अब ये था क्या, एग्रीकल्चरल रिसर्च डिपार्टमेंट। सोचो कि अगर लोगों के डायरेक्टली इनकम टैक्स पे टच अपॉन ना करें, लेकिन तो अगर एग्रीकल्चर को बूस्ट कर दो, तो अगर एग्रीकल्चर बूस्ट होगा, ज़्यादा से ज़्यादा ज़मीन कल्टीवेशन में आ जाती है अगर, तो इसके लिए फ़ायदा था। सोच देखो सही है कि मैक्सिमम कल्टीवेशन करो, ज़मीनें सबसे ज़्यादा जितनी थी उतना उस पर क्रॉप उगाने की कोशिश करो, तो अच्छे क्वालिटी के सीड्स दो आप, किसानों तक पानी पहुंचाओ, फसल अच्छी होगी तो मार्केट में प्रोड्यूस जाएगा, प्रोड्यूस जाएगा तो ट्रेड एंड कॉमर्स बढ़ेगा, ट्रेड एंड कॉमर्स बढ़ेगा तो पैसा आएगा। तो इनडायरेक्टली ये चीज़ सही सोच रहा था वो, है ना। इट वॉज अ सेपरेट एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट, ये ध्यान रखिए, अमीर को ही इज रिलेटेड टू एग्रीकल्चर। दो और हम लोग दीवान डिस्कस कर चुके हैं, एक दीवान है अर्ज और दीवान है मुस्तकराज। दीवान है अर्ज बलबन रिलेटेड टू आर्मी, दीवान है मुस्तकराज अलाउद्दीन खिलजी रिलेटेड टू डॉक्यूमेंटेशन ऑफ थिंग्स पेंडिंग अरियर्स, और ये दीवान है अमीर को ही रिलेटेड टू एग्रीकल्चरल रिसर्च। ये डिपार्टमेंट था एक तरह का जहां ही ट्राइड टू ब्रिंग मैक्सिमम लैंड अंडर कल्टीवेशन, ये सही है, लेकिन ये देखो ऑब्जेक्टिव देखो इसका, टर्निंग बैरन लैंड इनटू फर्टाइल, बंजर जमीन को उपजाऊ बनाने की कोशिश। तरीके थे इनके, सोच थे इनकी कैसे। अब ये जिद्दी था, बोला नहीं करके दिखाएंगे, है ना। डॉक्टर बत्रा बनने की कोशिश कर रहे थे, टर्निंग बैरन लैंड इंटू फर्टाइल, बट दिस एक्सपेरिमेंट ऑल्सो फेल्ड। इतना आसान नहीं है ना बंजर जमीन को फर्टाइल बनाना। सोच देखो सही थी, लेकिन किसान को पानी ही दे देते, सूख जाती है जो, कैनाल बनवा देते, नहीं खाद डालेंगे, खाद देंगे, फर्टिलाइजर देंगे, केमिकल्स देंगे, बट दिस एक्सपेरिमेंट ऑल्सो फेल्ड एंड ही वॉज फोर्स टू क्लोज डाउन द डिपार्टमेंट आफ्टर 3 ईयर्स, विच अगेन रिजल्टेड इन टू फाइनेंशियल लॉस। अब सोच तो सही है कि भाई जितना ज्यादा प्रोडक्शन उतना पैसा, लेकिन इम्पेशंस, कोशिश की इसने लेकिन इम्पेशंस, जब देखा कि रिजल्ट नहीं मिल रहा है तो इम्पेशंस में बुला रहे हैं, हटाओ इसे, बंद करो। ये नहीं कि थोड़ा सा और काम कर लो, लोगों की राय ले लो, पानी वानी पहुंचा दो, कैनाल बना लो, किसानों से बात कर लो, उन्हीं से ही पूछ लो क्या चीज आपको चाहिए, नहीं खुद से कर रहे हैं। तो ये एक ऐसा नासा का रॉकेट था जो कभी उड़ाई नहीं, दीवान ए अमीर को ही एग्रीकल्चरल रिसर्च डिपार्टमेंट। अब इन्वेस्ट किया है, R&D कर रहा है, रिसर्च एंड डेवलपमेंट, तो पैसा लगेगा। तो जो नेगेटिव 1% का ट्रेजरी थी वो -50% हो गई, ऐसा जाता है ना। और 3 साल बाद इम्पेशंस में बंद भी करा दिया, तो क्या फ्रूटफुल था, नहीं। अब इसके हाथ में पैसा है नहीं और ये गलती पे गलती किया जा रहा है, किसान बेचारे बहुत परेशान तबाह हो चुके हैं कि क्या कर रहा है ये, ना हमें हेल्प कर रहा है ना कुछ। अब ना एग्रीकल्चर से कुछ हो सकता रिफॉर्म, एग्रीकल्चरल रिफॉर्म, ना वॉर से कुछ हो पाया, तो क्या करेगा, डायरेक्टली टैक्स पे टच अपॉन करेगा, एंड दैट वॉज हॉरिबल टैक्स रिफॉर्म्स। फिफ्थ पॉलिसी, हॉरिबल टैक्स रिफॉर्म। अब ये देखिए, ही इंक्रीज द लैंड रेवेन्यू बाई 20 टाइम्स। बेवकूफी देखो इस आदमी की, आप इनकम टैक्स बढ़ाते हो 5%, 10%,
टैक्स स्लैब अगर 5 से 10 हो जाता तो सोचो आज कितना हंगामा होता है। उस टाइम ये इंक्रीज रेट 20 टाइम्स, इमेजिन, जो आदमी 10% टैक्स दे रहा है वो अब 200% टैक्स दे रहा है। मतलब इस साल जो उगा रहे वो तो मेरा है, जो अगले साल उगा रहे वो भी मुझे दो, और वो इस साल में कैलकुलेट करेंगे। किसान भिखारी बन गए, क्या खाएंगे कुछ समझ नहीं आ रहा था। और प्रॉब्लम ये थी, 10% में क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि 10% गियासुद्दीन तुगलक ने मिनिमम रखा था ना, तो उसी का 20 टाइम्स कर दिया था इसने। इसने रिवर्स कैलकुलेशन की होगी, सोचा कि खजाना भरने के लिए, अय्याशी करने के लिए एक्स अमाउंट चाहिए, तो एक्स अमाउंट के लिए कितना लोगों से पैसा लेना होगा, मस्टर रोल खुलवाया, डिवाइड किया, तो लगा कि भाई 200% चाहिए एक आदमी से, कुछ रहा होगा उस टाइम। तो इंक्रीज द लैंड रेवेन्यू बाई 20 टाइम्स। अब जब इसने इंप्लीमेंट करने की कोशिश की तो दोआब एरिया में भी कर दिया। दोआब जो गंगा यमुना बेसिन जैसे से होता है ना, तो उस तरह कई नदियों का दबाव होता है, दो नदियों के बीच की जगह को दोआब कहा जाता है। तो कई सारे दोआब थे नॉर्थ इंडिया में, ये नदियाँ कई सारी है। प्रॉब्लम ये थी कि जैसे ही इसने इम्प्लीमेंट किया तो अब में अकाल पड़ गए। हाँ, अब इसकी किस्मत देखो, है ना, ये कोशिश कर रहा है पैसा कमाने की, लोगों से टैक्स बढ़ा रहा है, बेवकूफी भी थी कि इतना ज्यादा भी नहीं मांगना चाहिए, लेकिन किस्मत देखो, जैसे ही इसने इस पे हाथ रखा अकाल पड़ गया, फेमाइन। अब फेमाइन में किसान की हालत वैसे ही खराब, उसने जवाब दे दिया कि भाई नहीं नहीं हम नहीं कर सकते, हम नया जो ट्रैक स्ट्रक्चर पॉलिसी है वो हम इम्प्लीमेंट नहीं कर पाएंगे। हालांकि ये कभी इम्प्लीमेंट नहीं हो पाया, ये 20% और ये 20 टाइम्स वाला इम्प्लीमेंट नहीं हो पाया, लेकिन इसने इंट्रोड्यूस करने की कोशिश की थी। जैसे ही कि किसानों ने हाथ खड़ा कर दिया कि भैया हमसे ना हो पाए, हम नहीं दे पाएंगे इतना पैसा, खाने को कुछ है ही नहीं, अब ये जो फसल थी ये भी बर्बाद हो रही है, अकाल पड़ गया, क्या करें। और जब ये चीज हुई तो इस आदमी का आप नेचर देखो, जैसे ही किसानों ने हाथ खड़ा कर दिया, ही यूज फोर्स अगेंस्ट द पीपल, आर्मी भेजी कि मार के कैसे भी करके इनसे पैसा लेके आओ, है ना। और आर्मी जब पहुंची तो किसान भी खड़े हो गए, आओ हसिया लेकर के, जिससे क्रॉप काटे जाते हैं, कि मारेंगे सबको। किसानों ने बगावत कर दी। अब इसकी बेवकूफी देखो, जब इसने देखा कि किसान बगावत कर रहे हैं तो बोलता है अच्छा अच्छा किसान भाई, अच्छा गलती है, अच्छा पैसा नहीं दे पा रहे हो, एक काम करो अब हम तुम्हें लोन देते हैं, दोज लोन्स वर कॉल्ड एज सोंदर एंड अकवी लोन्स। अब इस बेवकूफ आदमी की सोच देखो, अगर तुम्हें लोन ही देना था एट द एंड, जो तुम्हारे पास पैसा है नहीं, कहीं से कुछ सोच के बोला होगा, अगर तुम्हें लोन ही देना था तो लोगों के खिलाफ फोर्स यूज करने की जरूरत क्या थी। क्योंकि जब कभी भी आप खुद के लोगों पे फोर्स यूज करते हो तो वो फीलिंग आती है कि राजा या रूलर या गवर्नमेंट हमारे बारे में नहीं सोच रही है। इशू ऑफ कश्मीर, इंडियन गवर्नमेंट यूजिंग फोर्स ऑन द पीपल ओवर देयर, तो वो बिलोंगिंगनेस की फीलिंग नहीं आती है। तो यहां से जो बची फुची जो अटैचमेंट थी रूलर के साथ वो भी टूट गई। व्हेन पीपल वर ड्रैग्ड आउट देयर ऑफ देयर होम्स एंड बीटन फॉर रेवेन्यू, जब लोन देना था तो तुमने फोर्स यूज किया क्यों, है ना। एंड दिस वॉज द नो द लास्ट रिजॉर्ट, जहां पे पीपल, उनको तो पहले ही समझ में आ गया था इससे कुछ होना नहीं है, ना। एंड पीपल वॉज वेरी फ्यूरियस बाई हिज पॉलिसीज। तो इसको देख लेते हैं, यही चीज मैंने सारी यहां एक्सप्लेन की हुई है, इसको एक बार पढ़ लेता हूं। इंक्रीज द लैंड रेवेन्यू बाई 20 टाइम्स, आस्क देम टू ग्रो कैश क्रॉप्स। अब कैश क्रॉप क्या होता है आपको पता ही होगा, ज्योग्राफी क्लासेस की होंगी आपने, जो बहुत ही इजिली सेल कर लिए जाते हैं और मार्केट में जिसका बहुत यूज रहता है और फटाफट निकल जाता है माल, वो आस्क देम टू ग्रो कैश क्रॉप्स विच टर्न द फार्मर्स इन टू बेगर्स। क्या ये 20% कर देना, The region suffered with drought and famine, and this people and the people refused to pay, and instead of helping them, resorted to use force against the people. Because of which they stood up against their sultan. He later decides to give Sondar and Takvi loans to help, you know, the peasants or the farmer थे उनको crisis से निकालने के लिए, और वो भी loan without interest. भैया बाद में दे देना, खुश हो जाओ बस, बवाल ना करो. Sondar and Takvi loans. To improve their condition, but then it was too late. क्योंकि वो जो बॉन्ड था वो टूट चुका था, ठीक है।
और जब ये चीज हुई तो लोगों का तो फेथ खत्म ही हुआ, नोबल्स का तो खत्म ही था, आर्मी इसके साथ कभी थी ही नहीं, तो वो जो तीनों पिलर थे उसे वो संभाल नहीं पाया, एंड बिकॉज ऑफ हिज अनप्रैग्मेटिक अप्रोचेस यू नो इसका जो रीन था उसमें बहुत सारे रिवोल्ट हुए थे. ही वॉज अनप्रैग्मेटिक इन हिज अप्रोच व्हेन ही रिजॉर्टेड टू एनेक्स डेक्कनी स्टेट. अब इतना सब सिचुएशन है और तुम्हें डेकन पे रूल करना है, अरे भाई जहां हो उसे संभाल लो. रिजॉर्टेड टू एनेक्स डेकनी स्टेट इंक्लूडिंग दीज टेरिटरीज यू नो ओवर हियर एंड एरियाज अप टू द प्रेजेंट डे ऑफ कर्नाटका, एंड दिस दैट इज व्हाई ही इज आल्सो क्रिटिसाइज्ड फॉर मास जेनोसाइड. तो ना ही नॉर्थ इंडिया के लोगों के साथ जाति कर रहा था, साउथ इंडिया में कब्जा करने की कोशिश कर रहा था और वहां पे लोगों के साथ जाति कर रहा था. ड्यूरिंग दिस ड्यूरिंग हिज रूल बिकॉज ऑफ विच यू नो काइंड ऑफ no atrocities which he did, people lost faith in Sultan policy bhi aur ye situation bhi, people lost faith in this Sultan and this gave rise to several revolts in his region. So bade naraaz the isse aur iske paas letter bheja karte the. There are documented proofs in books jahan pe log chitthiyan aise likhenge. He used to write letters, लव लेटर नहीं, उन चिट्ठियों में गालियां लिख के भेजा करते थे इसे, और बड़ी जबरदस्त वोकैबुलरी वाली गालियां है ना. तो इवन बाय हिज ओन गवर्नर्स डिप्यूटेड इन डिफरेंट रीजन, जो गवर्नर थे उसने भी रिवोल्ट किया था, याद है ना, बहमनी किंगडम, विजयनगर किंगडम. तो नॉट ओनली पीपल बट ऑल्सो द गवर्नर्स रिवोल्टेड अगेंस्ट हिम. ही फेस्ड 22 रिवोल्ट्स in his 26 years of his rule. The biggest revolt was driven by his Turkish slave Tagi. Ab Tagi kaun hai? Tagi is the governor of Sindh. Jis tarike se agar aapko yaad ho Balban mein Tughril ne kiya tha, jo Bengal ka governor tha, jis tarike se Razia Sultan ke time par Altunia ne kiya tha jo Bathinda ka governor tha, hai na, usi tarah se yahan pe Tagi ne revolt kar diya tha. Ab Tagi agar revolt करता है तो उसे सप्रेस करना भी जरूरी है, नहीं तो वो रिवोल्ट करके अपनी इंडिपेंडेंट किंगडम बना देगा. तो ये उसे सप्रेस करने के लिए जाते हैं. उसके पहले भी देखो ये जो प्रॉब्लम हुई थी मास जिनोसाइड की साउथ इंडिया में, है ना, तो इसे भी कंट्रोल करने के लिए कुछ पार्ट अपना आर्मी का जो बचा खुचा था उसने साउथ इंडिया में भी भेजा था, और साउथ इंडिया जा करके जो उसकी आर्मी थी, जो रॉयल आर्मी थी, वो लोगों के साथ मिल गई. तो इसे बड़ा गुस्सा आया था उस टाइम, और फिर ये खुद ही यू नो एक्सपीडिशंस पे निकल जाया करते थे, तो अपनी आर्मी लेकर के ये तागी के पीछे भागे, तागी के पीछे, और तागी को तागी का पीछा करते करते यू नो देर वॉज एन एक्सीडेंट वेर ही वॉज किल्ड एंड दस ही डाइड इन द सिंध रीजन. द बिगेस्ट रिवोल्ट वॉज डन बाय टर्किश स्लेव तागी. मोहम्मद बिन तुगलक डाइड इन 1351 नियर थट्टा, ये सिंध में ही है, आई थिंक झेलम नदी के किनारे है ये. ही इज बरीड एट तुगलकाबाद फोर्ट. तो इसका बरियल कहाँ हुआ? तुगलकाबाद फोर्ट पे. अभी इस महान आत्मा की ग्रेव पे जाइएगा जरूर, है ना. और तो ये जरूर इससे सीखिएगा कि जिंदगी में क्या नहीं करना है. एनीवेज, तो याद है कुतुबुद्दीन ऐबक लाहौर में बरीड है, इल्तुतमिश कहाँ है? इल्तुतमिश कहाँ बरीड है मुझे कमेंट करके बताइए. ये तुगलकाबाद फोर्ट में तो बरीड है, और जब ये मरा 1351 में तो लोगों ने बड़ी राहत की सांस ली कि चलो भैया गए. गलती हो जाती है लोगों से, कई सारे लोग सोचते हैं कि बड़ा अच्छे दिन आने वाले हैं, लेकिन होता है. दिस इज थिंग एंड दैट इज वाई यही से कि पढ़े लिखे होने से कोई जरूरी नहीं आप राजा बन जाओ, उसके लिए मैच्योरिटी चाहिए होती है, और मैच्योरिटी पॉलिसीज में दिखनी चाहिए, साथ ही साथ उसके इम्प्लीमेंटेशन में भी दिखनी चाहिए. जो चीज़ अलाउद्दीन के अंदर थी पढ़ा लिखा नहीं था, जो चीज़ अकबर के अंदर थी पढ़ा लिखा नहीं था, और जितने महान राजा हुए हैं वो कभी पढ़े लिखे नहीं थे. ठीक है, पढ़ाई मतलब जिस तरह से लोग आज तरह से जिस तरह से तैयारी करते हैं, मैं उस सिनेरियो की बात नहीं कर रहे, नॉलेज की बात कर रहा हूँ. जो आपको पता है वो पता है ना, इस तरह से नहीं कि एग्ज़ाम ओरिएंटेड पढ़ाई करो, वो चीज़ अलग होती है. खैर, तो कंटेम्प्रेरी हिस्टोरियन जियाउद्दीन बरनी, इसने एक स्टेटमेंट दिया जब ये मरा था कि सुल्तान गॉट लिबरेशन फ्रॉम द पीपल एंड पीपल गॉट लिबरेशन ऑफ द सुल्तान. सुल्तान लोगों की, सुल्तान को लोगों से मुक्ति मिली और लोगों को सुल्तान से मुक्ति मिली.
दैट वॉज द कंडीशन बैक देन. ये वो लास्ट में जो टैक्स रिफॉर्म करता है उसकी पोर्ट्रेट है, लोग सब सामान वामान ला करके उसके सामने रख रहे हैं जबरन. तो सोल्जर मारपीट कैसे लेके आया करते थे. आई हैवेंट रिसीव्ड एनी कॉमेंट येट जो मैंने इल्तुतमिश वाला पूछा था, मैंने आंसर ही बता दिया. खैर फीड में रिफ्रेश कर रहा हूँ, आई थिंक देर इज नो सम लैग, मुझे कॉमेंट्स दिख नहीं रहे हैं आपके. जस्ट अ सेकेंड. आई एम नॉट श्योर इफ समवन हैज कॉमेंटेड और नॉट, या कोई लैग है, बट एनीवेज आगे बढ़ते हैं. तो मोहम्मद बिन तुगलक से रिलेटेड कुछ और इम्पोर्टेंट फैक्ट्स देखिए. अच्छा हाँ, एक बहुत बड़ा इम्पोर्टेंट बहुत ट्रैवलर आया था, इब्ने बतूता. ठीक है, ही वॉज अ मोरक्कन ट्रैवलर हु विजिटेड इंडिया ड्यूरिंग हिज रूल. मोहम्मद बिन तुगलक के टाइम पे आया था 1333 में, एंड ही गिव्स द अकाउंट ऑफ नो 14th सेंचुरी इंडिया. जिस तरह से जो काम अल बरूनी ने किया था महमूद गजनी के टाइम पे, 11th सेंचुरी इंडिया की इन्फॉर्मेशन दी थी, वैसे ही ये जो पर्सनैलिटी है, ये भाई साहब ये आए थे इंडिया, इब्ने बतूता. गाना सुना होगा आपने, इब्ने बतूता बगल में जूता. तो ये वो जूता क्या करता है वो आपको पता है ना, पहनो तो करता है वॉटएवर. तो वही जो इब्ने बतूता है, इब्ने बतूता मोरक्कन ट्रैवलर, ये आते हैं मोहम्मद बिन तुगलक के टाइम पर, और ही गिव्स विविड अकाउंट ऑफ मेनी थिंग्स इंक्लूडिंग स्पाइस ट्रेड, पोस्टल ट्रेड, ट्रेडर्स, ये प्रिवेलेंस ऑफ सती सिस्टम पर्टिकुलरली इन इज बुक रेहला. ये बुक बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है. ठीक है, इसके ऊपर कई सारे क्वेश्चन आ चुके हैं. इस तरह से अलबरूनी की किताबुल हिम इम्पॉर्टेंट है, आप समझ रहे होगी क्यों, क्योंकि पूरी कहानी यहीं से पता चल रही है 14th सेंचुरी की. तो रेहला इज अ वेरी इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन ऑफ इब्ने बतूता इन इंडियन हिस्ट्री. ठीक है, ही वॉज द फॉलोअर ऑफ शेख अलाउद्दीन. कौन? मोहम्मद बिन तुगलक. मोहम्मद बिन तुगलक वॉज अ फॉलोअर ऑफ शेख अलाउद्दीन एंड यूज टू शेयर हिज व्यूज विद जिन प्रभासूर. ही वॉज अ जैन सिंह. ठीक है, ही वॉज द फर्स्ट सुल्तान टू विजिट द टोम्ब ऑफ शेख मोइनुद्दीन चिश्ती एट अजमेर. फर्स्ट सुल्तान टू विजिट द टोम ऑफ शेख मोइनुद्दीन चिश्ती, स्टेटमेंट है, फैक्ट है. सलार मसूद गाजी की मकबरे में भी पहली बार गया था, और उसके बाद फिर कई सारे ऐसे मकबरे थे, मतलब ग्रेव थे जिसके ऊपर उन्होंने टूम कंस्ट्रक्ट किया था. जिस तरह से आप देखोगे ये जो आप देख रहे हो है ना, निज़ामुद्दीन औलिया का जो देखोगे तो हज़रत निज़ामुद्दीन एरिया जो है, ओ सॉरी सॉरी, दिस इज़ आई एम सो सॉरी, दिस इज शेख मोइनुद्दीन चिश्ती, दिस इज अजमेर. ये पहाड़ है ना पीछे, उससे ध्यान आया, ये अजमेर है, सॉरी. तो ये जो रीजन है ना, तो आप देखोगे कि ये पूरा आपका पूरा शेख मोइनुद्दीन चिश्ती की जो दरगाह है, तो ग्रेव पहले एक सिर्फ ग्रेव हुआ करती थी, ये जो स्ट्रक्चर है ये बाद में बनाया गया है, ये ऊपर जो ये बिल्डिंग वगैरह देख रहे हो आप है ना. तो उसी तरह से दिल्ली में हजरत निजामुद्दीन में भी जो जो स्ट्रक्चर है वो बाद में बनाया है, वो मोहम्मद बिन तुगलक ने बनाया था. मतलब निज़ामुद्दीन औलिया, क्योंकि ये माना भी करता था बहुत, तो फिर उनके ग्रेव के ऊपर इसने स्ट्रक्चर बनाया था. ना ही इनकी बल्कि मियाँ मुल्हिम की भी थी, शेख मुल्तान की मकबरे पर भी उसने बनाया स्ट्रक्चर, और फिर शेख रुकनुद्दीन जो मुल्तान के थे उनके मकबरे के ऊपर भी टॉम इसने कंस्ट्रक्ट किया था. तो ये ही वॉज वेरी मच इन टू इस्लाम, ही वॉज अ स्कॉलर ऑफ पर्शियन पोइट्री एंड फिलोसफी, जैसे मैंने बताया था, पीएचडी कर रखी थी. तो ये काफ़ी सारे सूफी गुरु से भी मिलेगा, उनसे राय भी लेगा, लेकिन वही है, जिद्दी अपने नेचर की वजह से ये काफ़ी क्रिटिसाइज किया जाता है. तो इब्ने बतूता एंड दीज पीपल, ही डाइड विदाउट अ नेचुरल हायर. हाँ, ये काम बड़ा अच्छा किया था, इसने शादी नहीं की थी. क्योंकि आप भी आज भी शायद रिलेट कर पाए, कुछ हैं लोग जो अपोजिशन में, उन्होंने भी शादी नहीं की. बड़ा अच्छा काम किया कि जब पापा ऐसे हैं तो बेटा कैसा होगा, आई डोंट नो. एनीवे, सो ही डाइड विदाउट अ नेचुरल हायर. सो हिज कजन फिरोज शाह तुगलक असेंडेड द थ्रोन आफ्टर हिम. फिरोज शाह तुगलक असेंडेड द थ्रोन आफ्टर हिम. ठीक है, तो इसका तो कोई बेटा था नहीं, और लोगों को लगा कि भाई चलो मुक्ति मिली, और अब आता है फिरोज शाह तुगलक. एंड नाउ वी वुड डिस्कस अबाउट फिरोज शाह तुगलक. जिस तरह से जो मोहम्मद बिन तुगलक का नेचर था, बिल्कुल उल्टा इसका नेचर था. ही वॉज अ वेरी वेरी वाइज रूलर, इसे सिचुएशन संभालनी आती थी,
और इसे जो उसका खुद का क्राउन था उसकी वर्थ पता थी। यहाँ तक अगर आपको सब कुछ समझ में आ गया हो तो प्लीज़ टाइप यस इन द चैट बॉक्स सो दैट वी कैन मूव अहेड। आधा घंटा और लगेगा ऑलमोस्ट, तो बी रेडी टू सिट टिल आई होप कितना होगा ऑलमोस्ट 1:15 बजे तक, जो हम लोग का नॉर्मल टाइम है। 2 से 2:30 के बीच में क्लास लेता हूँ मैं, 2 से 2.5 घंटे की। तो आधा घंटा और डिस्कस करते हैं फिरोज शाह तुगलक के बारे में, उसके आगे फिर हम लोग कल करेंगे। तो इफ़ यू हैव अंडरस्टूड दिस तो प्लीज़ इफ़ यू कैन कॉमेंट क्विकली सो दैट आई कैन मूव अहेड। टाइप यस इफ यू हैव, इफ यू डोंट हैव एनी डाउट्स। आई थिंक आई नीड टू अगेन रिफ्रेश द फीड। ओके थैंक यू। तो फिरोज शाह तुगलक 1351 1388। अब ये जो रूलर जब ये राजगद्दी पर बैठता है फिरोज शाह तुगलक इज कजिन, तो सिचुएशन बहुत अलग होती है। अब आप इसकी सिचुएशन देखो, सिर्फ ये चीज़ समझो इनिशियल चैलेंजेस क्या थे फिरोज शाह तुगलक के। फाइनेंशियल क्राइसिस है, क्यों? खजाना खाली है, इसके भाई साहब ने खजाना खाली कर रखा है, तो वो नेगेटिव बैलेंस में चल रहा है, तो फाइनेंशियल क्राइसिस है। ठीक है, एडमिनिस्ट्रेटिव ब्रेकडाउन, व्हाई? बिकॉज द टेरिटरी जो रूलर है, अब फेथ था ही नहीं सुल्तान पर, तो मोहम्मद बिन तुगलक से लोग भी नाराज है, पीपल, नोबल, आर्मी, एवरीवन। तो एडमिनिस्ट्रेटिव बैकग्राउंड ब्रेकडाउन था, क्यों? आर्मी ही सपोर्ट नहीं कर रही थी राजा को मेजरली, है ना। डिससैटिस्फैक्शन अमंग ऑल दी सेक्शंस पर्टिकुलरली पीपल, तो यहाँ पीपल की बात की जा रही है, यहाँ आर्मी की बात की जा रही है, और यहाँ सल्तनत एज अ होल। और साथ ही साथ जितने रिवोल्ट थे, 22 रिवोल्ट हुए थे ना, तो रिवोल्ट लोग कर रहे थे, तो उसे इस रिवोल्ट को सप्रेस भी करना है, नहीं तो किंगडम पे कंट्रोल नहीं हो पाएगा। तो ही वॉज सराउंडेड विद दीज काइंड ऑफ चैलेंजेस। पर्टिकुलरली जो सबसे इंपॉर्टेंट था वो ये था, फाइनेंशियल क्राइसिस। फॉर्मूला याद होगा आपको, इज इक्वल टू ई, इकोनॉमी इज इक्वल टू एम्पायर। तो बिना पैसे के आप एम्पायर बना ही नहीं पाओगे। ये जो था ये प्राइम टारगेट था उसका, और इसको लेकर के उसने काफ़ी सारी चीज़ें की, और इसकी समझदारी भी दिखाई देती है जिस तरह से इसने चीज़ों को हैंडल किया था। एडमिनिस्ट्रेटिव बैकग्राउंड, डिससैटिस्फैक्शन इन ऑल द सेक्शन, रिवोल्ट एंड फाइनेंशियल क्राइसिस, इस बैकग्राउंड पे ये आदमी राजगद्दी पर बैठता है। अब लोगों के अंदर डर था कि भाई जो अगला रूलर है ये पता नहीं कैसा हो। मोहम्मद बिन तुगलक से वाकई लोग डरे हुए थे, और जब ये थ्रोन पे बैठता है तो लोगों के अंदर जो डिस्कंटेंट है वो सब चल ही रहा है। सिचुएशन बहुत ही खराब थी उस टाइम दिल्ली की, और किसी तरह से इसने, अगर ये आदमी समझदार नहीं होता ना, तो दिल्ली सल्तनत शायद यहीं खत्म हो जाती। ये इंपॉर्टेंस है फिरोज शाह तुगलक का, क्योंकि पहला जो रूलर था गियासुद्दीन तुगलक वो भी इतना कॉम्पिटेंट नहीं था, जो दूसरा था उसकी तो खैर बात ही नहीं करेंगे। बिकॉज ऑफ इट, बिकॉज ऑफ हिज कॉम्पिटेंसी, द एंटायर दिल्ली सल्तनत सर्वाइव्ड, है ना। लिटरेरी सोर्स, इसके बारे में हमको पता कहाँ से चलता है? ये जो भाई साहब यहाँ आपको फोटो में दिख रहे हैं फिरोज शाह तुगलक, इसके बारे में फतूहत ए फिरोज शाही, ये किताब है जो उसने खुद लिखी थी, ऑटोबायोग्राफी, ये किताब उसने खुद लिखी थी, फतोहत आई फिरोज शाही। एक यहां से रेफरेंस मिलता है। दूसरा, तारीख आई फिरोज शाही, ये इसके हिस्टोरियन ने लिखी थी, शम्स ए शराज अफीफ, कोर्ट हिस्टोरियन। ठीक है, तो तारीख आई फिरोज शाही, अगर ये नाम आपको थोड़ा सा सुना सुना लग रहा है तो मैं आपको याद दिलाना चाहता हूं, कंफ्यूज मत होना, वो तारीख है मुबारक शाही था, कुतुबुद्दीन ऐबक टाइम पे। ठीक है, तारीख है फिरोज शाही, शम्स ए शिराज ने लिखी थी। ठीक है, ही वॉज कोरोनेटेड एट थट्टा, यहीं पे मरे थे वो, और वो उनके साथ थे, तो यहीं पे ही इसका कोरोनेशन कर दिया जाता है आफ्टर मोहम्मद बिन तुगलक 1351। बींग अ हाफ मुस्लिम, अब इसकी जो मदर थी वो ब्राह्मण थी, और इसके जो फादर थे वो ईरान वगैरह के रीजन से थे ना, तो क्योंकि कजिन था तो डायरेक्ट रिलेशन नहीं था नोबल फैमिली से, लेकिन ही वॉज अ हाफ मुस्लिम एनी वे। ही वॉन्टेड टू सेटिस्फाई उलेमाज इन कोर्ट। अब ये देखो, हाफ मुस्लिम है और ये क्या बना है? सुल्तान। आपको कुछ याद आ रहा है क्या? हाफ मुस्लिम है तो क्या ईरान के राजा अग्री करेंगे? क्या जो मुस्लिम सब्जेक्ट्स हैं जिसपे ये रूल करेगा, क्या वो अग्री करेंगे कि ये राजा बन गया हाफ मुस्लिम होकर के?
इशू स्लेव डायनेस्टी में स्लेव्स के साथ होता था, तो इसे क्या करना होगा? सबसे पहले कैलिफ के साथ रिलेशन बना करके लेजिटिमेसी लेनी पड़ेगी उसके रूल की। अगर कैलिफ ने कह दिया कि हाँ भाई ये रूलर है इंडिया का, तो कोई क्वेश्चन नहीं कर सकता। फर्स्ट थिंग विच ही डिड वॉज ही ट्राइड टू सेटिस्फाई द मुस्लिम पीपल, द उलेमाज, थियोलॉजियंस जो थे, उनको सेटिस्फाई करने की कोशिश की। कैसे करेगा वो आपको आगे दिखेगा, ठीक है। देन ही टुक द टाइटल ऑफ कासिम अमीरुल मोमिन फ्रॉम द कैलिफ ऑफ बगदाद एंड डिक्लेयर्ड हिज सल्तनत एज इस्लामिक सल्तनत। तो उलेमा जितने भी मौलाना लोग थे वो बड़े खुश हुए जब सुना इस्लामिक सल्तनत बना दी। दिस वॉज अ स्टेप बिकॉज ऑफ द क्राइसिस, बिकॉज ऑफ द सिचुएशन दैट ही डिक्लेयर्ड इट एज अ इस्लामिक सल्तनत, क्योंकि इसके नोबल्स का सपोर्ट बहुत जरूरी था। अगर ये नहीं किया होता तो शायद नोबल्स इसे सपोर्ट नहीं करते, इसलिए इस्लामिक सल्तनत बोल दिया। हिंदू मुस्लिम रिलीजन वाला कंसेप्ट मत समझिएगा, आप पढ़ते हो ना फैक्ट कि अरे इसने इस्लामिक सल्तनत घोषित कर दिया, अरे ये कट्टर मुसलमानों का, नहीं, सिचुएशन देखो क्यों कर रहा है ना। स्टार्टेड सीकिंग फ्रॉम हिज मुस्लिम सब्जेक्ट, अब उन्हें भी तो खुश करना है भाई, अब उससे राय लोगे तो उसको अच्छा लगेगा कि हाँ भाई ये हमसे राय लेता है, अच्छा आदमी है, हमारे लिए कर रहा है, इस्लाम के लिए कर रहा है। एडवाइस स्टार्टेड सीकिंग एडवाइस फ्रॉम हिज मुस्लिम सब्जेक्ट्स, अबॉलिश्ड ऑल द टैक्सेस विच वर अनलॉफुल अकॉर्डिंग टू शरीयत लॉ। जितने भी शरीयत कानून में टैक्सेस थे उसे इंप्लीमेंट किया, बाकी सारे के सारे को खत्म कर दिया। मौलाना साहब को लगा रहे सही आदमी बैठ गया है, थियोलॉजियंस वर वेरी हैप्पी। अब ये शरीयत लॉ में क्या टैक्सेस थे, मतलब कुरान में इस्लाम में क्या लिखा है, शरीयत लॉ में क्या लिखा है, कौन कौन से टैक्स होने चाहिए जो हर एक इस्लामिक स्टेट पे होने चाहिए, वो चार थे। वो चार क्या थे? जजिया, जकात, खुम्स, हराज। ये चार टैक्सेस शरीयत लॉ में डिफाइंड हैं, किसी भी रूलर को लगाने होते ही हैं। इनको छोड़ के बाकी सब खत्म किया, इसे इम्प्लीमेंट किया। जजिया के बारे में आप जानते ही होंगे, जजिया वॉज अ पिलग्रिम टैक्स इम्पोज ऑन नॉन मुस्लिम, ठीक है। ये पिलग्रिम टैक्स था जजिया, जो कि शुरुआत यहाँ से होती है ऑफिशियली, अनऑफिशियली तो बहुत पहले भी था, मैं बता नहीं रहा हूँ, लेकिन कन्फ्यूज हो जाओगे, बस इस तरह इतना समझ लो। पहले जो जैसे इनकम टैक्स होता है ना, तो उसमें और जैसे जीएसटी लिए जाते, तो डायरेक्ट इनडायरेक्ट सब चीज़ मिला करके जीएसटी आता है, तो वैसे ही जो उस टाइम पर जो टैक्स लिया जाता था, तो मान लो 10%, तो उसमें कुछ पार्ट जजिया ऑलरेडी लिया जाता था, 1% जजिया होता था, 9% बाकी चीज़ें होती थी, है ना। ऑल्दो मोहम्मद बिन कासिम 712 अरबिक इन्वेजन, उस टाइम से जजिया लिया जा रहा था, लेकिन इट वॉज अ पार्ट ऑफ एंटायर टैक्स स्ट्रक्चर। लेकिन फिरोज शाह तुगलक ने इसे अलग से लेना शुरू किया, मतलब जो आप टैक्स दे रहे हो, जो रेवेन्यू दे रहे हो, वो तो दे ही रहे हो, उसके सिवा 2% और दो, समझ रहे हो आप। तो ही स्टार्टेड द ट्रेडिशन ऑफ जजिया, टेकिंग जजिया एज अ सेपरेट टैक्स। इसे आगे चल करके अकबर हटाएगा, फिर औरंगजेब लगाएगा, फिर बहादुर शाह फर्स्ट हटाने की कोशिश करेगा, तो वो तो खैर चलता ही रहेगा। जजिया पिलग्रिम टैक्स इम्पोज ऑन नॉन मुस्लिम्स, पहले इसने सिर्फ ब्राह्मण पे लगाया था, और इसका जो एम्बिट था बाद में नॉन मुस्लिम पर लगा दिया गया। अब जैसे ही आप ये सोचोगे, आप बोलोगे अरे ये तो कट्टर मुसलमान था तो ब्राह्मण को टारगेट किया, ऐसा वैसा, ऐसा नहीं है ना। हुआ क्या था, अब देखो इसे पैसे की जरूरत है बिकॉज ऑफ दिस फाइनेंशियल क्राइसिस, ये फाइनेंशियल क्राइसिस आप देख रहे हो, एंड दिस वॉज अ वेरी यूनिक वे विच केम अप जस्ट बाई चांस, है ना। जजिया जब इसने इम्प्लीमेंट किया था, तो ऐसा नहीं है कि ये चाहता था कि जजिया इम्प्लीमेंट हो, इसको राय दी गई थी। इसके कोर्ट में एक आदमी था, एक एडवाइज़र था, और उसका नाम था खाने जहान मकबूल, है ना। खाने जहान मकबूल जो थे, ही वॉज अ कन्वर्टेड मेंबर, वो पहले ब्राह्मण थे और बाद में इस्लाम कबूल करके कोर्ट में इनके बैठे थे खाने जहां मकबूल, इनका मकबरा भी बनाया गया था, खाने जहां तेलंगनी का भी नाम सुना होगा, तो इस तरह के एडवाइजर्स थे इसके। तो खाने जहां मकबूल जिस गांव के थे, वो पूरा गांव ब्राह्मणों का गांव था ना। जैसे होता है ना कि कोर्ट से छुट्टी लेके कुछ दिन अपने घर गए ये, बिकॉज ही वॉज अ कन्वर्टेड मुस्लिम, तो गाँव में इनको इतनी इज्जत नहीं मिलती थी ना। तो ये जब कभी भी खाने जहां मकबूल जाया करते थे अपने गांव, तो वहां पर
उनको इज्जत नहीं दी जाती थी। बोलते थे अरे ये देखो सत्ता का इतना नशा है कि अपना धर्म ही बदल लिया। ही वॉज अ ब्राह्मण, ब्राह्मण गांव से ही बिलोंग करते थे। जब गांव जाते थे बोलते थे ये देखो ये ब्राह्मण रहे ही नहीं तो मुसलमान बन गए, सत्ता का इतना नशा कि भाई धर्म ही बदल लिया। उसे बड़ा अजीब लगता था, ही यूज टू फेल्ट ह्यूमिलिएटेड कि कोई इज्जत ही नहीं जहां का मैं हूं, है ना। एंड व्हेन ही यूज टू रिटर्न बैक, तो एक टाइम का किस्सा है जब ये डिस्कस कर रहा था कि इन ब्राह्मण को सबक सिखाना पड़ेगा, जहां पर ना कुछ करिए ना, इन ब्राह्मणों को ना मुझे अच्छा नहीं लगता इस तरह से बोलते हैं ये, ऑल दो आई हैव एक्सेप्टेड इस्लाम बट ये कोई तरीका होता है बात करने का, इन ब्राह्मणों को सबक सिखाना पड़ेगा। और इस वजह से आप देखोगे कि ये जब डिस्कशन चल रहा था फिरोज शाह तुगलक के साथ, तो तब तक उनका एक आदमी आता है, बोलता है साहब साहब ये देखिए ये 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 चीज़ शरीयत में लिखी हुई है, ये जजिया लिखा है, जजिया इम्प्लीमेंट कर दें। तो उसने पूछा भाई क्या है ये, तो बोला कि ये एक तरह का टैक्स होता है जो कि नॉन मुस्लिम्स पे लगाया जाता है। तो मकबूल साहब ने कहा अरे ये तो बहुत बढ़िया चीज़ है, लगाओ लगाओ तुरंत लगाओ, इनसे पैसा लिया जाए, इनको इनकी यू नो जो इनका इतना जो उड़ रहे हैं इनको ज़मीन पर लाया जाए। तेलंगानी ने बोला, मकबूल साहब ने बोला कि भाई इम्प्लीमेंट करवाइए आप। फिरोज शाह को तुगलक को पैसे की ज़रूरत थी, उसने बोला कि ये एक तरीका हो सकता है इसलिए जजिया इम्प्लीमेंट कर दो। तो ऑन द एडवाइस ऑफ मकबूल ही इम्प्लीमेंटेड जजिया बिकॉज ही नीडेड फाइनेंस, पैसे की ज़रूरत थी इसीलिए वो इंट्रोड्यूस करता है जजिया को। अकबर को नहीं थी इसलिए वो हटा देगा, औरंगजेब को फिर से पैसे की जरूरत पड़ेगी, एंड दिस वुड बी वन ऑफ द इंटीग्रल पार्ट, वन ऑफ द राइटफुल वेज टू टेक मनी, टू कलेक्ट मनी, इसीलिए ये जजिया इंट्रोड्यूस करता है। आई होप यू गॉट द पॉइंट। मैंने थोड़ा सा बैकग्राउंड भी बता दिया आपको कैसे ये आया था। पिलग्रिम टैक्स इम्पोज्ड ऑन नॉन मुस्लिम, इनिशियली ब्राह्मिन्स एंड लेटर ऑन नॉन मुस्लिम, जिसमें जैन यू नो बुद्धिस्ट के सबसे लिया जाएगा। जकात क्या था? प्रॉपर्टी टैक्स, अगर घर है महल बनाए हो पैसा लाओ, लोगों से मांगता था। खुम्स क्या था? मैंने आपको बताया था डिवीजन ऑफ वॉर रूट, इफ यू रिमेंबर 1/5 टू द किंग एंड 4/5 टू द सोल्जर्स, जिसे अलाउद्दीन ने पलट दिया था, याद है आपको? खुम्स, खुम्स का लॉ वही था। हराज क्या था? लैंड टैक्स, कि जितनी जमीन रखे हो बाप दादा की उसका टैक्स कौन भरेगा, जैसे एग्रीकल्चरल टैक्स होता है, स्टैम्प पेपर ड्यूटी जो बनती है जो कलेक्टर लेते हैं एग्रीकल्चरल लैंड का, तो वही वैसे ही लैंड टैक्स। तो ये सारे जो चार टैक्सेस थे, जजिया, जकात, खुम्स, खराज, ये इस्लाम में शरीयत लॉ के अंडर में है और ये चारों अप्लाई कर दिया। आई होप दैट इज क्लियर टू यू। जजिया इंप्लीमेंट कब किया गया? 1376 में इम्पोज जजिया इन 1376। इसे हटाया कब जाएगा अकबर के टाइम पर? अब देखो ये डेट याद कर सकते हो क्योंकि ये इंपॉर्टेंट हो जाती है, कई बार आ जाता है। इसे हटाया कब गया था? 1564 में अकबर हटाएगा। आगे चल के इसे फिर से रिम्पोज करा जाएगा औरंगजेब के टाइम पे, जब ही वुड बी देयर इन 1679। 1376 लगाया फिरोज शाह तुगलक, अकबर 1564 हटा दिया, फिर से लगाएगा औरंगजेब 1679 में, और आगे जाकर के बहादुर शाह जफर, सॉरी बहादुर शाह सेकेंड की बात की जितने लोग सॉरी सॉरी बहादुर शाह फर्स्ट कोशिश करेगा, उसके बाद फिर तो पीपल लेटर मुगल्स में जो आएंगे, रफ़ीउद्दर्जात, मोहम्मद शाह रंगीला, वो सब हटाने की कोशिश करेंगे लेकिन हो नहीं पाएगा क्योंकि तो इनको भी पैसे की ज़रूरत होगी। एनीवेज खैर, तो आई होप ये इंट्रोडक्शन समझ में आया होगा फिरोज शाह तुगलक का। सिचुएशन देखिए आप, फाइनेंशियल क्राइसिस, अब ये इसे डील कर रहा है और इसे और तरीकों से फुलफिल करने की कोशिश करेगा, इस क्राइसिस से निकलने की कोशिश करेगा। इनिशियली ही वॉज फेसिंग द नंबर ऑफ चैलेंजेस and his immediate priority was to strengthen the sultanate and his finance. He reversed every order after assuming the throne and known as a welfare king in history. Use kya kaha gaya Muhammad bin Tughlaq ko? Wisest fool. Ise kya kaha gaya? Welfare king. Kyunki isne logo ke liye bahut kuch kiya tha. Karna zaruri bhi tha because of the three pillars of any king. If you remember, reiterating it again, army, nobles, people. ये तीनों के लिए करोगे तभी कुछ होगा ना, तो वेलफेयर किंग इसने तीनों के लिए कर दिया था। कैसे किया देखते हैं आगे। ही पुट ऑफ ऑल द लोन्स गिवन बाय मोहम्मद बिन तुगलक, याद है 200% तकवी सोंधार, किसानों को जो लोन दिया वो सारा का सारा इसने माफ कर दिया। बोला कि मेरे भाई से जो गलती हुई थी उसे माफ करो,
मान लो जैसे आपने लोन लिया, मान लो 50 लाख का लोन लिया, आपको घर बनवाना है आज की डेट में, गवर्नमेंट ने लोन लिया और आप के अंदर टेंशन है भाई ईएमआई पे करनी है, 20,000 30,000 जो भी ईएमआई जा रही है, गवर्नमेंट चेंज होती है, नई गवर्नमेंट बोलती है कि आपने लोन लिया था, बोले हाँ पर ठीक है रखे रहो पैसा नहीं चाहिए, मैं जाऊँ माफ किया लोन तुम्हारा, ईएमआई मत दो आप, और सबको खुशी होगी। तो वैसे ही कुछ सिनेरियो यहाँ पे भी था, मोहम्मद बिन तुगलक ने जितने लोन दिए तो सारे माफ कर दिए गए, तो लोग खुश होंगे कि नहीं, तरीका देखो इसका खुश करने का, है ना। ही पुट ऑफ ऑल द लोन्स गिवन बाय एमबीटी फॉर एग्रीकल्चर ऑन हिज द एडवाइस ऑफ हिज वजीर मकबूल, यही वो है जो जिसके बारे में मैं आपको कहानी सुना रहा था, खान जहां मकबूल एडवाइजर था, बड़ा अच्छा एडवाइजर था ये। ही डिस्ट्रॉयड ऑल द रिकॉर्ड्स एंड गेव अ क्लीन चिट टू द पीजेंट्स, कि पुराने जितने भी डॉक्यूमेंट्स है सब फाड़ो, कोई जरूरत नहीं किसी से पुराना पैसा लेने की, सबको खुश करना है, आदमी ने पैसा दिया लगान दिया नहीं दिया कुछ नहीं, अब से एक नई शुरुआत। तो लोन भी माफ कर दिए और पुराने पेंडिंग अरियर्स भी माफ कर दिए, तो आप देखोगे कि जो पीजेंट्स हैं ये खुश हो जाएंगे। दिस गेव सेटिस्फैक्शन टू द पीपल, द सी देयर वॉज नॉट अ सिंगल रिवोल्ट इन 32 ईयर्स ऑफ रूल। मोहम्मद बिन तुगलक में 22 रिवोल्ट बिकॉज ऑफ द पॉलिसीज। अब इसकी पॉलिसी, इसकी समझ देखो, सबसे पहले यही खत्म कर दो, लोग अपने आप खुश, लोग खुश तो आपको राज करने में आसानी। ही वॉज हाइपर लिबरल इन हिज अप्रोच एंड यूज टू प्रोवाइड मनी टू हिज सोल्जर्स टू ब्राइब पीपल। अब ये भी एक तरीका था जुगाड़ वाला, ठीक है। अब इससे एक गलती हुई थी जो इस टाइम पर इफेक्ट नहीं करेगी, और इसे मतलब अपने हिसाब से अपनी सिचुएशन में वो करना भी चाहिए था, जरूरी था, लेकिन यहाँ एक ये चीज करता है जिसकी वजह से दिल्ली सल्तनत में आगे बड़ी दिक्कत होती है, ये एक राक्षस को जगा देता है। कौन सा राक्षस? फ्यूडलिज्म। जिस राक्षस को कंट्रोल करने के लिए इल्तुतमिश ने इक्तेदारी सिस्टम लगाई थी, जिस राक्षस को कंट्रोल करने के लिए अलाउद्दीन खिलजी ने एक तरह का अमील को इंट्रोड्यूस किया था, टैक्स स्ट्रक्चर बनाने की कोशिश की थी, फ्यूडलिज्म टू ब्रिंग द फार्मर्स आउट ऑफ द क्लचेज ऑफ द लोकल जमींदार एरिस्टोक्रेट्स, कत मुकद्दम चौधरी याद है वो सब लोग। जिस राक्षस को हैंडल करने के लिए अकबर आगे चल करके मनसबदारी सिस्टम लेके आएगा, इतने बड़े बड़े फ्यूडल लॉर्ड्स हैं, इनको इनके गिरफ्त से लोगों को निकालने के लिए, इनके टेरर से निकालने के लिए, क्योंकि जमींदार पैसा स्टेट में जमा नहीं करते थे, है ना। ये गलती ये कर देगा, इस राक्षस को जगा देगा। कैसे? ही इंट्रोड्यूस द प्रिंसिपल ऑफ हेरिडिटी इन पॉलिटी एंड एडमिनिस्ट्रेशन, कि जो वजीर है उसका बेटा वजीर, जस्ट टू अपीज द पीपल, टू अपीज हिज आर्मी, है ना। जो जमींदार है उसका बेटा जमींदार। अब कोई जरूरी नहीं है ना कि अगर कोई अच्छा लड़ाकू है ना, कोई बाहुबली के जैसे लड़ता है तो उसका बेटा भी बाहुबली बने, तो वो बात अलग है कि मूवी में कुछ और था, लेकिन कोई जरूरी नहीं है कि अच्छा वजीर का बेटा भी अच्छा वजीर हो, कोई जरूरी नहीं है कि अच्छे मुंशी का बेटा अच्छा मुंशी हो, कोई ज़रूरी नहीं है कि कोई भी एडमिनिस्ट्रेटिव पोस्ट पे कोई है फादर तो उसका बेटा भी अच्छा एडमिनिस्ट्रेटर बने। तो जब इसने हेरिडिटी अप्लाई कर दी पॉलिटी में और एडमिनिस्ट्रेशन में, इंक्लूडिंग आर्मी एंड द गवर्नमेंट पोस्ट, सॉरी द सल्तनत पोस्ट, है ना, इंक्लूडिंग मिलिट्री, दिस रिवाइव फ्यूडलिज्म अगेन। क्यों? क्योंकि अब जिसके पास जो जमीन है, ये जमीन दे दी थी ना, पुट ऑफ ऑल द लोन गिव ऑल द लैंड, तो जो जमीन है जमींदार के पास, अब उसके बेटे के पास जाएगी, फिर उसके बेटे के पास जाएगी, तो ये जो था दिस ड्रैकुला, ये गॉडजिला जो था, ये फिर से जिंदा हो गया कि नहीं? फ्यूडलिज्म ये आगे चल करके बहुत परेशान करे, इसको नहीं बाकी के रूलर्स को। टू प्रमोट द फाइनेंशियल रिकवरी, अब ये चीज जो थी ना, ये मैंने बताया फाइनेंशियल क्राइसिस, इसको हैंडल करने के लिए इसने क्या किया? टू प्रमोट फाइनेंशियल रिकवरी ऑफ हिज सल्तनत ही एस्टैब्लिश दीज। क्या क्या चीज स्टैब्लिश की थी? एक तो दीवान बंदगा, ये क्या है? दीवान लगा है तो समझ ही रहे होगे, डिपार्टमेंट है। बंदगा इन टर्किश मीन स्लेव, दीवान बंदगा मतलब स्लेव डिपार्टमेंट, स्लेव डिपार्टमेंट। ही हैड मैक्सिमम नंबर ऑफ स्लेव्स इन हिज मार्केट। ये क्या किया करता था? किसी भी रीजन पर अटैक किया इसने और उसके जितने भी यंग बॉयज थे उसको कैप्चर करके ला के मार्केट में बेचा करता था, और पूरी मिडवल इंडियन हिस्ट्री में सबसे ज्यादा स्लेव इसी के ही मार्केट में अवेलेबल थे। 1,50,000 स्लेव्स वर अवेलेबल।
50,000 में क्रिकेट स्टेडियम भर जाता है। सोचो 1.5 लाख स्लेव बिक रहे हैं, और बिक रहे हैं तो इससे कमाई भी हो रही है ना। तो ये डिपार्टमेंट बना दिया स्लेव डिपार्टमेंट की खरीद फरोख की जाए गुलामों की, अलग अलग रीजन के लिए, मेजोरिटी फॉर रिक्रूटमेंट इन दी आर्मी। अब ये खुद के देश का या बाहर किसी देश का ट्रैवलर आता तो वो लेके चले जाया करते थे, तो स्लेव डिपार्टमेंट से इसको पैसा आना शुरू हुआ। कंस्ट्रक्टेड न्यू कैनाल्स। अब कैनाल की जो चीज़ थी, ये देखो, अब अगर तुगलक डायनेस्टी पे क्वेश्चन आता है ना, तो ये ध्यान रखना, बहुत ध्यान से सुनो, कैनाल्स पहली बार गियासुद्दीन तुगलक ने बनाने शुरू किए थे, लेकिन बहुत बड़े लेवल पे नहीं किया था। मोहम्मद बिन तुगलक ने कैनाल्स वगैरह में कुछ नहीं किया, फिरोज शाह तुगलक जब आता है तो इस कैनाल स्ट्रक्चर को और ज्यादा बढ़ाता है और कुछ नए कैनाल्स को भी बनाता है। जो पुराने थे जो टूट फूट गए थे उसे रिपेयर करेगा और कुछ नए बनाएगा, काफी सारे नए बनाएगा। तो अगर ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि पहली बार कैनाल किसने बनाया, तो गियासुद्दीन तुगलक, लेकिन सबसे ज्यादा कैनाल किसने बनाया, फिरोज शाह तुगलक। आई होप दैट इज क्लियर टू यू। ठीक है, ही कंस्ट्रक्टेड न्यू कैनाल्स, कई सारे और बनाए, एंड रिपेयर्ड द ओल्ड वंस। डबल कैनाल सिस्टम बनाया था, यमुना और सतलज को जोड़ा था, जिसे राजवाहस कहा जाता है। जैसे इंदिरा गांधी कैनाल है आज राजस्थान के रीजन में, तो वैसे यमुना और सतलज जो पंजाब का रीजन था और दिल्ली का जो रीजन है, तो ब्यास, यमुना, सतलज को जोड़ा था इसने यमुना के साथ। तो दिस रीजन, क्योंकि उसकी टेरिटरी में पड़ेगा ना दिल्ली वाला, तो दिस रीजन, ये जो कैनाल बना था, जो उस जमाने का बड़ी मेजर नहर थी, वो राजवाहस कहलाई थी। ठीक है, ही गिव प्रमोशन टू हॉर्टिकल्चर। हॉर्टिकल्चर क्या होता है? फलों की बिक्री, बागवानी जिसे कहते हैं, फल फ्रूट, फ्रूट्स, वेजिटेबल वगैरह तो मिलते हैं, फल फ्रूट वगैरह, इसकी खेती शुरू की, इसको भी प्रमोट किया। अब एक आदमी देखो तो रॉकेट बना रहा है नासा का, है ना, बंजर जमीन को उपजाऊ बनाएंगे, और ये देखो इसने टारगेटेड काम किया, पानी पहुंचा दिया, किसान भी खुश, फसल भी बन गई, साथ ही साथ हॉर्टिकल्चर, अब ना ही सिर्फ फल फ्रूट बिकेंगे बल्कि बागवानी, मगर जैसे हॉर्टिकल्चर की चीज़ें हैं, फ्रूट्स के साथ वेजिटेबल्स, एवरीथिंग वुड बी अवेलेबल, फूल वूल सब मिलेगा, जो खरीदने खरीदो, गिफ्ट करो वैलेंटाइन डे पे, गुलाब सब मिलेगा। अब हॉर्टिकल्चर वॉज ऑल्सो प्रमोटेड, विच प्रोवाइडेड हिम एक्स्ट्रा रेवेन्यू, जो आज तक किसी ने नहीं किया वो ये कर रहा है, एक्स्ट्रा रेवेन्यू इसे मिल रही। तो खजाना अगर आप इसका देखोगे तो धीरे धीरे भरने लगेगा, पहले जजिया जकात ये सब चीज़ों से, प्लस जो बाकी टैक्सेस थे, है ना, धीरे धीरे करके ये बढ़ने की कोशिश कर रहा है। स्लेव वगैरह से भरा, फिर ये हॉर्टिकल्चर से भरा, फिर ना, फिर प्रोडक्टिविटी बढ़ गई तो एग्रीकल्चर से भरा, तो ये धीरे धीरे बढ़ रहा है। इम्पोज्ड वाटर टैक्स, जैसे आज नहीं होता आपको पे करना होता है वाटर टैक्स, तो वैसे ही हक कैशर, क्योंकि ये जो कैनाल है इसमें इन्वेस्टमेंट लगेगा ना, इस कैनाल्स में इन्वेस्टमेंट कहाँ से आएगा, ये टैक्स से। तो वाटर टैक्स वॉज नोन एज हक ऐशर्ब, शर्ब मतलब पेड़, तो हक ऐशर्ब पेड़ को सींचने का जो हक है मेरा, का पैसा दो, तो इस तरह से आप याद रख सकते हो, तो हक ऐशर्ब। ठीक है, रिफर्बिश्ड रिजर्वायर्स, अब जो पुराने रिजर्वायर्स थे, जो एंशिएंट इंडिया के बड़े बड़े नो बावलियाँ थी, उसे रिफर्बिश कराया उसने, फिर उसको पानी की व्यवस्था कराई, तो लोगों को पानी की दिक्कत नहीं थी, कई सारे कुएं खुदवाए थे, डग मेनी वेल्स, तो ये सारी चीज़ों की वजह से हालांकि इसको काफ़ी फायदा हुआ और नो धीरे धीरे ट्रेजरी बढ़ने लगी। दैट वॉज द वे ही रिकवर्ड फाइनेंसेस। ऑल्सो ही अपीज द पीपल, अब यहाँ पे अपने लिए स्टेबिलिटी ला रहा है सल्तनत के लिए, यहाँ लोगों को खुश करेगा कैसे, एक डिपार्टमेंट, सॉरी एक इंस्टीट्यूशन खोला इसने, दारुल शिफा। ये इंस्टीट्यूशन था क्या, ये स्टेट रन हॉस्पिटल था, ये गवर्नमेंट हॉस्पिटल था, दारुल शिफा वॉज गवर्नमेंट हॉस्पिटल, जैसे आ जाए ना गंगाराम दिल्ली में, योर नियरेस्ट स्टेट हॉस्पिटल, तो वैसे ही दारुल शिफा था, जहाँ पे लोगों को फ्री मेडिकल सर्विसेज प्रोवाइड की जाती है। जैसे आज जैसे जो सरकारी हॉस्पिटल है आपके आसपास के, वहाँ 1 रुपये में इलाज होता है लोगों का, ये फ्री करता था, है ना, अगर कोई दिक्कत है, बीमारी है, वो तो आ जाओ फ्री में इलाज मिलेगा, तो लोग खुश थे इससे, हालांकि इससे कमाई नहीं होती थी, लेकिन लोगों को अपीस कर रहा था। दारुल शिफा, गवर्नमेंट हॉस्पिटल ऑफ दैट टाइम। ठीक है,
एस्टैब्लिश सेवरल डिपार्टमेंट फॉर पब्लिक वेलफेयर, कई सारे डिपार्टमेंट बनाए, जैसे दीवाने खैरात। अब ये क्या है, दीवाने खैरात, दीवाने इमरात, दीवाने रिसलात, कई सारे दीवान इसने बनाए थे, मैंने सारे इंक्लूड नहीं किए, लेकिन एक मोटा मोटा आइडिया ले लो, है ना। दीवान खैरात जो है दिस, इसके अंडर में ही यूज टू प्रोवाइड मनी टू द पुअर फैमिलीज फॉर द मैरिज ऑफ देयर गर्ल। मतलब खैरात में मिला है क्या? ये स्टेटमेंट भी यहीं से आया, क्योंकि एक पैसा डोनेट कर दिया करता था लोगों को जिनको ज़रूरत है, और ये अच्छा काम भी है, दान दक्षिणा किया करता था चैरिटी, जैसे किसी की ज़रूरत है, पैसा नहीं है, बेटी की शादी करनी है, वो तो निकाह करना है, पैसे की ज़रूरत है, तो दे दिया करता था। तो दीवाने खैरात, दिस वॉज द डिपार्टमेंट जहाँ आप अप्लाई करते थे, आधार कार्ड पैन कार्ड जमा करते थे, और फिर रजिस्ट्रेशन होता था और आपका, और फोटो वोटो लगा के फिर आपको अप्रूव कर दिया जाता था आपका लोन। दीवाने खैरात जहाँ पे ही यूज टू प्रोवाइड मनी टू द पुअर फैमिली, एफ्लुएंट नहीं, पुअर, पुअर फैमिलीज फॉर द मैरिज ऑफ देयर गर्ल्स। अब इसने ऑर्फनेज भी बनाए, दीवाने इमरात, ऑर्फनेजेस भी बनाए, अनाथालय, विडो होम भी बनाए, जैसे विडोज हैं जिनके साथ बदसलूकी होती है, जिस तरह ट्रेडिशन था, चीज़ें चेंज हो रही थी, इस्लाम में तो ये रेफरेंस नहीं, लेकिन इंडिया में जैसे सती सिस्टम था, तो जिनके हस्बैंड मर जा रहे थे तो वो नियोग कुछ करते थे, कुछ लोग जान दे देते थे, तो उनके साथ जो बचे खुचे, अगर मान लो जैसे जी गए आप तो भी तो इश्यूज थे, स्पेशली इन हिंदुइज्म, तो ऐसी लड़कियों को जिनके हस्बैंड्स नहीं है, जो अब विधवा हो गई है, उनको भी उसने, उनकी अपलिफ्टमेंट के लिए भी एक तरह से डिपार्टमेंट खोला था, ताकि इन्हें भी हेल्प मिल जाए, अनाथ बच्चों के लिए भी कर रहा है, दैट इज़ व्हाई नो बोला गया वेलफेयर किंग, लोगों के लिए बहुत कुछ करेगा। ही ऑल्सो स्टार्टेड मैरिज ब्यूरो, शादी.com खोले, बेटा शादी नहीं हुई आ जा मैं कराता हूँ। एम्प्लॉयमेंट ब्यूरो, नौकरी चाहिए अप्लाई करो, रजिस्टर ऑन naukri.com, naukri.com भी खोल दिए थे। तो कई सारे डिपार्टमेंट खोले थे जिसकी वजह से इसने काफ़ी लोगों का मन जीता था। नाउ मोस्ट इम्पॉर्टेंटली हिज कंट्रीब्यूशन टुवर्ड्स आर्ट एंड कल्चर। अब जिस तरह से हम लोग रूलर्स को डिस्कस कर रहे हैं, नॉट ओनली देयर बैकग्राउंड सिचुएशन बट ऑल्सो देयर इंपॉर्टेंट कॉन्ट्रीब्यूशंस, फिरोज शाह तुगलक ने काफ़ी हद तक सिचुएशन को संभाल लिया था। अब जब सिचुएशन को संभाला, ट्रेजरी भर रही है, तब आदमी निश्चिंत होता है कि हाँ भाई अब पैसा है, अब हम चीज़ें बनवा सकते हैं। इसीलिए आप देखोगे मोहम्मद बिन तुगलक बहुत सारी चीज़ नहीं कर पाएगा, बहुत सारे मॉन्यूमेंट चाहता तो बना लेता लेकिन नहीं बना पाएगा, है ना। जब कभी भी कोई रूलर क्राइसिस फेस करता है तो फिर वो एक्स्ट्रा पैसा कहीं नहीं डालेगा। शाहजहां ने इतने सारे मॉन्यूमेंट्स इसलिए बनाए क्योंकि उसके पास पैसा था, वो बात अलग है, पूरा खान जो खजाना था वो पूरा लुटा दिया था उसने, और इसकी वजह से औरंगजेब को बड़ी दिक्कत हुई, लेकिन खैर आप समझ रहे होंगे, बिकॉज इकोनॉमी वॉज स्टेबल दैट इज वाई ही कैन कंट्रीब्यूट टू आर्ट एंड कल्चर। तो आर्ट एंड कल्चर वाला एस्पेक्ट भी हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। इफ़ यू हैव एनी क्वेश्चन प्लीज टाइप, और अगर नहीं है कोई क्वेश्चन तो यू कैन टाइप नो इन द कॉमेंट सो दैट वी कैन मूव अहेड। हाय आनंद कुमार जी, गुड आफ्टरनून। कई सारे लोग जुड़े हुए हैं हमारे साथ इस लाइव लेसन में। अगर मान लीजिए आपकी ये क्लास, मान लीजिए छूट जाती है या पहले का सेगमेंट छूट गया, आपने देर से लॉगिन किया है, तो प्लेलिस्ट जो है इस पूरे लेक्चर की, ये जो लेक्चर लाइव चल रही है रिकॉर्डेड फॉर्मेट में आपको यूट्यूब पे अवेलेबल रहेगा B2M सीरीज में, और नीचे लिंक है ना, जो लोग अभी ज्वाइन किए, जो लोग नए ज्वाइन किए उनको मैं बता रहा हूँ, है ना, जो नीचे लिंक है इसके डिस्क्रिप्शन में, वो पूरी की पूरी प्लेलिस्ट आपको अवेलेबल रहेगी, और मेरी क्लासेस को ज्वाइन करने के लिए नोटिफिकेशंस जो हैं वो यहाँ इस ग्रुप पे दिए जाते हैं, दिस इज़ अ टेलीग्राम ग्रुप विच यू कैन ज्वाइन, ठीक है। तो कॉन्ट्रीब्यूशन टूवर्ड्स आर्ट एंड कल्चर, मोहम्मद इशाक, थैंक यू। ओके, ही इस्टेब्लिश्ड मोर देन 300 सिटी, 300 से ज़्यादा शहर इसने इस्टेब्लिश किए थे, जैसे कि फिरोजाबाद, फतेहाबाद, जौनपुर, ये जौनपुर यूपी वाला नहीं बिहार वाला है, फिरोजपुर, हिसार है फिरोजा जिसे हिसार कहा गया जो हरियाणा में है आज, है ना। इस तरह के कई सारे शहर बनाए थे, जैसे फिरोज शाह कोटला जो दिल्ली में जो स्टेडियम वाला एरिया है, वो भी एक छोटा सा गांव था, एक सेटलमेंट थी जो इसने बसाई थी फिरोज शाह तुगलक ने, तो फिरोज शाह कोटला नाम पड़ा था। जब कभी भी मैच दिल्ली में देखने जाना या देखना दिल्ली डेयरडेविल्स का, तो IPL भी शुरू हो गया, तो ये याद रखना चाहिए फिरोज शाह किसने बनाया था। रिपेयर्ड हाउस ए अलाई, अब ये टर्म याद आ रहा है आपको, अलाई, अलाई किससे रिलेटेड था, अलाउद्दीन से। अलाउद्दीन में हमने डिस्कस किया था हाउस ए अलाई बनाया था जो कि रिजर्वायर था, और मैंने उसी टाइम बताया था
कि हॉज एलआई को ये रिपेयर करेगा और उसे फिर हॉज एलआई से नाम बदल करके हॉज आई खास कर देगा, जो आज की डेट में हॉज खास कहा जाता है। ये रिपेयर्ड कुतुब मीनार रिपेयर्ड है, क्यों? क्योंकि इल्तुतमिश ने इसके ऑलरेडी कुछ फ्लोर्स बना दिए थे, है ना। कुतुबुद्दीन ऐबक लेड द फाउंडेशन एंड फर्स्ट फ्लोर, इसने इल्तुतमिश ने कुछ और फ्लोर्स बनाए थे। अब हुआ क्या कि ये इतनी जो बिल्डिंग थी, इतनी बिल्डिंग शुरू के 3-4 मंजिल, ये जो बिल्डिंग थी इतने ठीक थी, लेकिन बाद में बीच में अर्थक्वेक आ जाता है, अर्थक्वेक से इसमें दरारें पड़ जाती हैं, तो उन दरबारों को भरवाया और लास्ट का वाला इसमें फ्लोर ऐड किया था इसने, ठीक है। तो ही रिपेयर्ड द कुतुब मीनार विच वाज स्ट्रक, सॉरी सॉरी सॉरी, दरार जो थी अर्थक्वेक की वजह से वो कुतुबुद्दीन के टाइम पे पड़ी थी, है ना। लेकिन यहाँ पे अब बिजली गिरेगी इसके ऊपर, तो बिजली गिरने की वजह से काफ़ी टूट फूट गया था। एनी वेज, ही रिपेयर्ड, दैट इज द पॉइंट, ही रिपेयर्ड कुतुब मीनार विच वॉज स्ट्रक बाई लाइटनिंग, एडेड वन मोर फ्लोर द लास्ट फ्लोर 5th फ्लोर टू इट एंड कंप्लीटेड इट। कंप्लीट कब हो रहा है? 1368 में। डेट बिल्कुल याद मत रखना, यूपीएससी कभी नहीं पूछेगी, लेकिन कंप्लीट कौन कर रहा है? फिरोज शाह तुगलक, पहला कुतुबुद्दीन ऐबक, दूसरा कंट्रीब्यूशन इल्तुतमिश, और तीसरा कंट्रीब्यूशन फाइनली लास्ट फ्लोर जो बनाया था वो फिरोज शाह तुगलक ने बनाया था। अगर आप ध्यान से देखोगे, आई एम नॉट श्योर दिस इज विजिबल टू यू और नॉट, लेकिन यूट्यूब पे या बाकी कहीं पर भी अगर आप इसको देखोगे, फोटोज़ वगैरह देखोगे, तो यहाँ आपको थोड़ा बहुत शायद अंदाज़ा लग रहा होगा मोबाइल में भी। और अगर आप इसको देख रहे हो, ये जो नीचे के 3 फ्लोर हैं, ये देखो रेड कलर के बने हुए हैं, ये रेड सैंडस्टोन यूज़ किया गया है। यहाँ ऊपर में देखो ये मार्बल लगा हुआ, वाइट वाइट कुछ दिख रहा है, और जो टॉप जो फ्लोर है ये बिल्कुल ही अलग तरीके से डिज़ाइन किया गया। तो समझ में वैसे भी आता है कि ये 3 अलग अलग टाइम पर बनाए गए हैं, है ना, क्योंकि मटेरियल इसका अलग है। एनी वेज, ही ऑल्सो बिल्ट किला मस्जिद बनवाई थी इसने दिल्ली में। ही कमीशन द कंस्ट्रक्शन ऑफ द टूम ऑफ खान ने जहाँ मकबूल साहब वही जिसने एडवाइस दी थी, तो काफ़ी क्लोज एडवाइज़र था, और इसीलिए टूम ऑफ खान ने जहाँ मकबूल इसने बनवाया था। अब ये खान ने जहाँ का जो मकबरा है इसके एडवाइज़र का, ये इम्पोर्टेंट क्यों है? क्योंकि इट वॉज द फर्स्ट ऑक्टागनल मॉसोलियम टू बी बिल्ट इन इंडिया। पहली बार एक ऑक्टागनल शेप का, अगर टॉप व्यू देखोगे, ये जो मकबरा यहाँ डायग्राम में दिख रहा है आपको, दिस वन, ये जो है, दिस इज़ द टोम ऑफ खाने जहाँ मकबूल, ये ऑक्टागनल शेप में था, ये कुछ इस तरह का लेआउट था, टॉप व्यू जो था वो इस तरह का था, ऑक्टागनल शेप में पहली बार कुछ बना था इंडिया में। ही अटैक्ड एंड डिमोलिश न्यूमरस टेम्पल्स, लूटने के लिए पर्पजली, नॉट टू डिस्ट्रॉय हिंदुइज्म ऑफकोर्स। ज्वाला टेम्पल, जगन्नाथपुरी टेम्पल, ड्यूरिंग हिज कैंपेन्स ही बॉट सम स्टोन पिलर्स ऑफ अशोका। इल्तुतमिश का याद होगा आपको, आयरन पिलर लेकर के विदिशा से आया था, वैसे ही ये जरूर ध्यान रखिएगा कि इसने अशोक के पिलर लाए थे। तो अशोक के पिलर किसके बनते थे? पत्थर के। मैंने पहले ही इल्तुतमिश में ही बताया था कि अशोक में जितने भी पिलर्स हैं वो पत्थर के होंगे, गुप्ता डायनेस्टी के पिलर्स होंगे वो आयरन के होंगे। तो आयरन पिलर जो इल्तुतमिश दिल्ली लेके आया था, दैट वॉज मेड बाय गुप्ता डायनेस्टी रूलर, ये अशोक के उससे भी पुराने पत्थर के पिलर लेकर के आता है। कहाँ के? मेरठ और खिजराबाद के। कहाँ लेके आता है? दिल्ली में लेके आता है, ठीक है। ये पोर्ट्रेट बनी हुई है अशोकन पिलर की, जो कि सैंडस्टोन का बना हुआ था उस टाइम के, पत्थर का बना था। ये पेट्रनाइज राइटर्स लाइक जियाउद्दीन बरनी, कई सारी चीज़ें लिखी थी मोहम्मद बिन तुगलक के बारे में, है ना, और बरनी साहब से काफ़ी अच्छे इसके ताल्लुकात भी थे। और ये चीज़ भी कही जाती है कि देखो, इसका भाई था मोहम्मद बिन तुगलक, और जो चीज़ें उसने की तो वो उसने अपने हिसाब से, अपनी समझ से कही। बरनी आगे चल करके ये भी कहते हैं कि फिरोज शाह तुगलक जो था, इफ़ यू गो थ्रू द बुक ऑफ बरनी, इफ़ यू एवर गेट अ चांस, ऑफकोर्स अभी मत पढ़ना, कभी जब आईएएस बन जाना उसके बाद पढ़ना, ये सब चीज़ें अच्छी हैं जानने के लिए। बरनी ने ये मेंशन किया है कि फिरोज शाह तुगलक ने लेटर्स लिखवाए थे लोगों से, है ना, कि भाई मेरे भाई ने जो किया हम उसे माफ करते, तो माफी नामा टाइप के लेटर्स लिखा करके जो उसका जो कब्र है मोहम्मद बिन तुगलक के, इसके भाई की, तो तुगलकाबाद फोर्ट में, वहां ले जाकर के ये जमा किया करता था कि देखो लोगों ने तुम्हें माफ कर दिया है। तो काइंड ऑफ थिंग्स विच ही यूज्ड टू डू, क्योंकि लोग इससे खुश थे, तो इसने अपील की कि भाई मेरा भाई था, उससे गलती हो गई, उसे माफ कर दीजिए, उसकी यू नो आत्मा को शांति मिलेगी। तो लोगों से, क्योंकि जो पहले गालियां लिख के भेजते थे, वो लोग अब उसकी तारीफ करते कि ठीक है भाई, गलती हो जाती, काइंड ऑफ थिंग्स। तो इस तरह का अच्छा रूलर था ये, है ना।
टेम्परमेंट, एवरीथिंग डिपेंड्स ऑन टेम्परमेंट, वो जज्बा होना चाहिए और वो टैलेंट होना चाहिए चीज़ों को संभालने का, कैसे करना है वो चीज़ आनी चाहिए। ज़ियाउद्दीन बरनी इस लेटर्स के बारे में भी काफ़ी कुछ कहते हैं, और शम्स शिराज़ तो काफ़ी खैर बहुत ही नॉलेजेबल हिस्टोरियन था, किताब इसने लिखी थी फिरोज शाह तुगलक की, है ना। ही इंट्रोड्यूस्ड कॉइन्स नोन एज अद्धा एंड विक। इल्तुतमिश के टाइम पे क्या था, टंका जीतल। बलबन के टाइम पे गोल्डन टंका, है ना। अलाउद्दीन के टाइम पे टंका जीतल वही चल रहा था। मोहम्मद बिन तुगलक के टाइम पे देखोगे तो टंका जीतल था, लेकिन बाद में बिरंज आएगा, आगे चल करके जब रीइंट्रोड्यूस होगा तो उसको अद्धा और विक कहा जाएगा, सॉरी दिनार और अदल कहा जाएगा। तो गोल्डन टंका वॉज नोन एज दिनार ड्यूरिंग द टाइम ऑफ मोहम्मद बिन तुगलक। सिल्वर कॉइन वॉज नोन एज, जो रिप्लेस करने को कहा था लास्ट में, वो सिल्वर कॉइन अदल था, ADL। इसके टाइम पे करेंसी का नाम चेंज हो गया, अद्धा सिल्वर, ब्रास विक, है ना। इसके ऊपर डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाते हैं, तो ये फैक्ट्स हैं, देखो मगअप कर लो तो ठीक है, अदरवाइज कोई तरीका ढूंढ लेना, है ना। करेंसी बहुत इंपॉर्टेंट है, UPSC पूछती ज़रूर है। ऑल्दो ही वॉज सक्सेसफुल इन कंट्रोलिंग द इमीडिएट डिकेड ऑफ द सल्तनत, मैंने आपको बताया एक राक्षस को जिंदा किया था, याद है। तो कंट्रोलिंग द इमीडिएट डीके, इमीडिएटली डीके होने से बचा लिया था, बट इस पॉलिसी ऑफ अपीजमेंट स्पेशली द रिवाइवल ऑफ फ्यूडलिज्म, ये राक्षस फ्यूडलिज्म वीकेंड द सल्तनत। आगे चल करके ही डाइड इन सेप्टेम्बर 1388, 1388 में ये मर जाता है, नॉट बिकॉज ऑफ एनी कॉन्फ्लिक्ट्स और बिकॉज ऑफ व्हाट, ही डाइड बिकॉज ऑफ अ डिजीज। द तुगलक डायनेस्टी फेल्ड टू हैव एन इनकॉम्पिटेंट रूलर आफ्टर हिम, विच लेड टू द डिसइंटीग्रेशन ऑफ दिल्ली सल्तनत। तो यहाँ पे फिरोज शाह तुगलक मर जाता है, और जिस तरह से हुआ था कि हम लोग ने स्लेव डायनेस्टी में देखा था कि किस तरह से आफ्टर बलबन जो डायनेस्टी है उसके बाद कुछ कॉम्पिटेंट रूलर्स मिले नहीं उस डायनेस्टी में, तो इस वजह से वो डिक्लाइन कर जाती है। साथ ही साथ हम देखते हैं कि किस तरीके से खिलजी डायनेस्टी आफ्टर यू नो अलाउद्दीन खिलजी डिक्लाइन कर जाती है, कॉम्पिटेंट रूलर नहीं थे इस वजह से। वैसे ही तुगलक डायनेस्टी जो थी वो भी डिक्लाइन कर जाती है, क्योंकि फिरोज शाह तुगलक के बाद उस रीन को संभालने वाला कोई था नहीं। तो लेटर तुगलक जो थे ये सारे के सारे एक तरह से देखो तो इनकॉम्पिटेंट थे। निज़ाम नसीरुद्दीन मोहम्मद शाह तुगलक ये जो था ये लास्ट रूलर था, ही वॉज अ हर्मोफ्रोडाइट, हिजड़ा था ये, और ये ज़बरदस्ती थ्रोन पे बैठने की कोशिश करेगा सिकंदर शाह को मार करके। ये भी एक तरह से देखा जाए तो इनकॉम्पिटेंट था, ज़्यादा बड़ा नहीं था, यंग रूलर था, तो मौका देख करके इसके वजीर साहब ने इसे मारा था कि हम राज करेंगे तुगलकों का, लेकिन क्योंकि ये कन्वर्टेड मुस्लिम था और हिजड़ा था, इसने कैलिफ के साथ कोई डील की नहीं, तो लोगों ने पॉइंट आउट करना शुरू किया और इसे फिर बाद में मार दिया गया था। ये सब जब टर्मोइल चल रहा था, देखो ये जितने भी रूलर्स हैं इनके नाम इंपॉर्टेंट नहीं, तो इनका एडमिनिस्ट्रेशन क्या होगा, तो डोंट बॉदर अबाउट दिस, क्योंकि ये नाम लिख दिए मैंने बिकॉज वी आर गोइंग इन द सीरीज। तो फिरोज शाह तुगलक के बाद ये सब रूलर्स बनेंगे, लेकिन द लास्ट रूलर ऑफ दिस डायनेस्टी वॉज दिस वन, नसीरुद्दीन मोहम्मद शाह तुगलक लास्ट। और जब तक ये सब चल रहा होता, उठा पटक चल रही होती है, तो इनकी टेरिटरी देखो, ये देखो राइट साइड में ये ब्लू में मैंने मैप में डिस्क्राइब की हुई है, तो तुगलक डायनेस्टी का ये जो ग्रीनिश ब्लूइश जो एरिया है, ये पूरी की पूरी जो एरिया है ये तुगलक डायनेस्टी का है अभी तक, सॉरी फिरोज शाह तुगलक के टाइम तक, है ना। दिस वॉज द टेरिटरी एक्सटेंड ड्यूरिंग द टाइम ऑफ फिरोज शाह तुगलक। और जिस तरह से इनकॉम्पिटेंट रूलर्स बैठना शुरू करेंगे, टेरिटरी छोटी होती चली जाएगी, रूलर्स बगावत करेंगे, वजीर बगावत करेंगे, और ये बगावत रोक नहीं पाएगा क्योंकि रूलर इनकॉम्पिटेंट है, तो वो इंडिपेंडेंट डिक्लेयर कर लेंगे अपने आप को, तो धीरे धीरे इनकी टेरिटरी छोटी होती चली जाएगी, सिकुड़ती चली जाएगी। एंड बिलीव मी, जब ये नसीरुद्दीन मोहम्मद शाह तुगलक राज कर रहे थे, तो उस टाइम पर तुगलकों की, ये देख रहे हो आप फिरोज शाह तुगलक में कितनी बड़ी टेरिटरी है इंडिया में, इस लास्ट रूलर के टाइम पर तुगलक की 13 किलोमीटर की टेरिटरी थी, द टेरिटरी ऑफ तुगलक्स वर ओनली 13 किलोमीटर। दिल्ली फोर्ट टू पालम, पालम इज अ प्लेस जो एयरपोर्ट है दिल्ली का पुराना, दिल्ली से पालम, किले से पालम तक का डिस्टेंस था। कहां ये कश्मीर से साउथ तक और ये वेस्ट से ईस्ट तक फिरोज शाह तुगलक ने संभाल के रखा, और जाते जाते इनकी जो रियासत थी वो 13 किलोमीटर की बन गई थी बस। तो यू कैन इमेजिन अबाउट द हाइपर इनकॉम्पिटेंस ऑफ दीज रूलर्स।
है ना। और जो 13 किलोमीटर की टेरिटरी थी उसको लास्ट ब्लो दिया था इस आदमी ने, गाजी तैमूर लिंग, इसे तैमूर लंग कहा जाता है हिंदी में, इसको अमीर तिमूर भी कहा जाता है मंगोलिया में। तो लास्ट ब्लो वॉज गिवन टू दिस डायनेस्टी बाय द इन्वेजन ऑफ अमीर तिमूर, हु इन्वेडेड इन इंडिया इन 1398 ड्यूरिंग द लास्ट रूलर निजामुद्दीन नसीरुद्दीन महमूद शाह तुगलक, यही वाला ना। बिकॉज ऑफ दिस डायनेस्टी इट बिकॉज ऑफ दिस इंसिडेंट द डायनेस्टी सकम्ब टू इट्स एंड इन 1430। आगे चल करके इसे कुछ और तो दावेदार थे इस गद्दी के, वो 1414 तक ख़त्म हो जाते हैं और तुगलक डायनेस्टी 1414 में एंड हो जाएगी। ठीक है, तो ये जो रोल था अमीर तिमूर का, इसके बारे में हम लोग कल डिस्कस करते हैं। अमीर तिमूर ऐसा नहीं कि पूरे पूरे इंडिया में आकर के तैमूर लिंग ने कब्जा किया था, ये रीजन जो था ये नॉर्थ का, ये कितना रीजन उसके अंडर में आया था खाली, तो इसके बारे में हम लोग कल डिस्कस करते हैं डिटेल में। आई होप तुगलक डायनेस्टी के रूलर्स आपको क्लियर हैं। ठीक है, तो हम लोग ने अभी तक ये सारी चीज़ें डिस्कस कर ली हैं। हम लोग ने ये तीन मेजर डायनेस्टीज डिस्कस कर ली है दिल्ली सल्तनत की, और कल हम लोग ये तीनों एक साथ डिस्कस करेंगे टुमारो, है ना, 11 AM मैं ये तीनों डायनेस्टी एक साथ डिस्कस करूँगा, सॉरी ये इन्वेजन ऑफ तिमूर डिस्कस करूँगा, और साथ ही साथ ये दो डायनेस्टीज के बारे में डिस्कस करूँगा, और मुगल एम्पायर का जो बैकग्राउंड है वो मैं कल ही डिस्कस करूँगा। और अगर टाइम परमिट्स तो मैं मुगल जो पहला रूलर था बाबर, वो भी कल डिस्कस कर दूंगा। ठीक है, तो पहला मुगल जो है उसके बारे में हम कल डिस्कस करेंगे। तो टुमारो 11 AM है ना, सैयद लोदी डायनेस्टी, ऑल्सो द एडवेंट ऑफ मुगल्स, एंड इफ पॉसिबल आई वुड वॉन्ट टू डिस्कस बाबर एज वेल। ठीक है, तो इसी के साथ साथ कल हमारा दिल्ली सल्तनत खत्म हो जाएगा और मुगल्स के बारे में हम लोग डिस्कस करना शुरू कर देंगे। मेरी जो क्लासेस हैं, देखो अगर जिन्होंने क्लासेस छूट गई हैं और मुझसे लाइव इंटरेक्ट करना चाहते हैं, जो लोग मुझे यूट्यूब पे देख रहे हैं, आज ही टुडे, आज ही 21 तारीख को 21 सितंबर मैं कोशिश कर रहा हूँ कि मैं 3 बजे एक लाइव सेशन ले लूँ, तो बट आई एम नॉट श्योर कि इफ आई वुड बी एबल टू टेक दैट और नॉट टूडे, देर आर सम इशूज। तो एनीवेज मेरी जो क्लास है ना, जिन्होंने मेरी पहले के लेक्चर्स मिस किए हैं, जो लेक्चर 1, 2, 3, 4, क्योंकि ये 7th कलम डिस्कस करेंगे, आज 6th डिस्कस कर रहे थे, जो इनिशियल 5 लेक्चर है, अगर उन्होंने कुछ लाइव मिस किया है तो आप अनअकैडमी ऐप पर मुझे देख सकते हो। आप यूट्यूब पे फ्री क्लास नहीं ले पाओगे, लेकिन अनअकैडमी ऐप पर आई एम देयर डिस्कसिंग अबाउट यू नो मेडिवल इंडिया, फिर से शुरू से डिस्कस कर रहा हूँ, और मेरी क्लास उस पर TTS में चलती है, ट्यूजडे थर्सडे सैटरडे 3 PM। इसका नोटिफिकेशन मैं इस ग्रुप पे डाल देता हूँ जब कभी मैं आता हूँ। तो ऑल दो अगर आप मेरी प्रोफाइल सर्च करके उसे अनअकैडमी में फॉलो कर लोगे तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुँच ही जाएगी, लेकिन यूट्यूब और बाकी वीडियोस के लिए इस ग्रुप को रजिस्टर करना मत भूलिएगा। टेलीग्राम पे ये है, अगर नहीं यूज़ करते हैं तो डाउनलोड कर लीजिए, अगर नहीं डाउनलोड किया है तो प्लीज़ आई रिक्वेस्ट यू टू ज्वाइन मी ऑन दिस ग्रुप। ये मेरा अनअकैडमी का लिंक है, इसको फॉलो करना, मुझे फॉलो करना मत भूलिएगा, एंड लेट्स मीट टुमारो देन। ठीक है, कुछ क्वेश्चंस हैं जो पूरे के पूरे दिल्ली सल्तनत पे मैं एक टेस्ट लेने का सोच रहा हूँ, और नो स्लेव डायनेस्टी, खिलजी डायनेस्टी, तुगलक डायनेस्टी, इन्वेजन ऑफ तिमूर, एंड ऑल्सो लोदी और सैयद, इन सब पे, ये पूरे के पूरे जो दिल्ली सल्तनत का जो स्ट्रक्चर है, ये इस पूरे के ऊपर एक मैं टेस्ट लूँगा वेडनेसडे को। वेडनेसडे को 3 बजे, वेडनेसडे को 3 बजे इसका एक टेस्ट होगा क्वेस्ट चैनल पे, क्वेस्ट यू अनअकैडमी क्वेस्ट, इसका जो लिंक है मैं इसी पे शेयर कर दूंगा। अगर आप चाहो तो अनअकैडमी क्वेस्ट सर्च करके इस क्लास के लिए आप अपने आप को एनरोल कर सकते हो वेडनेसडे को 3 बजे। ठीक है, और मेरी जो ये जो क्लास है ये चल रही है, जो आप देख रहे हो ये जो सेशन चल रहा है B2M पे, वो मेरा मंडे टू फ्राइडे 11 AM चल ही रहा है। So I'm also active on Quest. I take up quizzes over there. I'm also active on B2M, जहाँ पे ये आप लेसन देख रहे हो। I'm also active on Unacademy Educator app. Oh sorry, Unacademy Learning app. Right. So that's it for today. Don't forget to use this code if you are going for subscription KK001. I'm again letting you know, जो subscription अगर आप लेना चाहते हो, not just for history but
सारे सब्जेक्ट्स की तैयारी अगर करना चाहते हो तो आपको 10% डिस्काउंट मिल जाएगा। मेरे जैसे कई सारे आपको इंडियाज़ बेस्ट एजुकेटर आपको मिलेंगे अन अकेडमी पे, जो आपकी प्रिपरेशन को एक पूरा स्मूथली ट्रैक करने में आपको यूपीएससी हेल्प करेंगे। तो अगर ये वीडियो पसंद आया होगा तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिखना मत भूलिएगा, और मुझे बताइएगा कि किस तरह के सजेशंस आप चाहते हैं इस वीडियो में, कि क्या मैं और चीज़ नहीं करूं। अगर कोई क्वेश्चन आपके दिमाग में है जो आप नहीं पूछ पाए, जस्ट टाइप इट, आई वुड आंसर इट। एंड डोंट फॉरगेट टू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब दिस वीडियो। डू नॉट फॉरगेट टू हिल द बेल आइकॉन एज वेल। सो दैट्स इट फॉर टुडे। टुमारो 11 AM शार्प, ट्यूजडे 22nd of September, I'll be meeting you again discussing about the Lodi and Sayyid dynasty. That's it for today, guys. Let's crack UPSC. Thank you so much for joining.